on behalf of our Sogani and Associates, would like to extend a very warm welcome to all of you in today's webinar on various topics, important amendments notified under GST rules by way of notifications issued on 22nd of December 2020. This webinar will also involve discussion over such amendments, their impact, and the practical issues relating to GST. We appreciate you for taking your important time off of your busy schedule to join us today in this webinar. To begin this program, we are pleased to have Keshav Sir, partner at R. Sogani & Associates, handling indirect taxes portfolio and legal consultancy. Before starting the webinar, I would like to go over a few points so you know how to participate in today's webinar, because every webinar has equal participation of every member. So please be informed that in case you have any question related to the topic, you can write your queries in the chat box on the right hand side of your screen, or question answer box appearing at the bottom of your screen. So you can also raise your hand. You can raise your hand if you have any query and then type on the chat box. If you have to speak, then you have to raise your hand again. Then I will unmute you. Then you can speak on the query which you have. Okay. All the queries will be taken at the end of the session and they will be answered one by one. So that's very simple. Now I would like to call our presenter, C. Keshav Gupta sir, to start the webinar. Thank you, sir. Sir, you can start. Yeah, thank you, Tejas ji. And we are again meeting in a very short span of moment. So I welcome you all again back on this webinar hosted by R. Sogani Associates in order to explain what are the provisions which have been amended in GST rules. So friends, GST rules hain, wo basically, they are very flexible. So department is trying to make them more strict by way of more prohibitions or more kind of restrictions. And though jo restrictions abhi lagaye gaye hain 22nd of December ko, it made us all to just come back in a very short span of time again. And before I start, I would like to thank you all for joining us in this webinar in advance, because we have webinar ki importance and whatever we could prepare for you in this short period of time will be definitely understood by you once we complete the webinar. So topic for today, is rightly told by Tejas ji, is recent amendments in GST rules. And I hope I just need to share my screen just a minute. Yeah, so okay, so I hope my screen is visible to all. Tejji, is it appearing all right? It's not appearing till now. So the screen is not appearing. You have to try it again. Just let me try one second. Okay, so before the screen, like this technical glitches. Am I audible, Tejas ji? Sir, you are audible, but screen is not shared yet. Okay, just let me do when it's shared. I think it is shared now. Yes, sir. It's visible, okay. Clearly visible. That is great. Maybe some internet issue. So okay friends, let's start. Jaisa Tejas ji ne bataya, GST ke rules mein amendment hua hai, and that amendment has made us all to join once again in this very short span of time. And jo amendments mein bahut hi important hai with respect to whatever restrictions has been imposed. So that is why let's quickly jump to the agenda of the meeting. So agenda is hum jo discuss karne wale hain 22nd of December 2020 ko jo amendments hue hain GST rules mein, unko discuss karne wale hain.
और उनमें जो चेंजेस हुए हैं मेजरली मैंने इन कैटेगरीज में डिवाइड कर लिए हैं. सो कैटेगरी नंबर वन इज वेयर दे हैव इम्पोज सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस ऑन अवेलिंग आईटीसी. सेकंड इज जहाँ पे कुछ आईटीसी को यूज करने के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगे हैं. सो पहली रिस्ट्रिक्शन है जो अवेल करने पर लगी है, सेकेंड रिस्ट्रिक्शन है जो यूज करने पर लगी है, थर्ड है GSTR 1 की ब्लॉकिंग से रिलेटेड कुछ रूल्स इंट्रोड्यूस हुए हैं GST रूल्स के अंदर. सस्पेंशन और कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन के जो रूल्स हैं, जिसे हम जानते हैं कि अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो सस्पेंड किया जा सकता है, कैंसिल किया जा सकता है, उसको लेकर के जो रूल्स हैं वो भी थोड़े से और स्ट्रिक्ट बनाए गए हैं. ईवे बिल की वैलिडिटीज जो है उनको अमेंड किया गया है एंड रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को भी ऑल टुगेदर चेंज किया गया है. और इन सब के अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कुछ फाइनेंस एक्ट 2020 के प्रोविजंस थे जो GST के अंदर लागू होने थे, उन प्रोविजंस को भी लागू कर दिया गया. सो इन ऑल वी कैन से कि जो GST रूल्स हैं प्लस GST एक्ट है टू सर्टेन एक्सटेंट न्यू ईयर के अंदर बहुत हद तक अमेंड होने वाला है, काफी हद तक अमेंड होने वाला है. और जो अभी तक लोगों के रिव्यूज है उस पर, दे आर नॉट वेरी हैप्पी विद दिस पर्टिकुलर मूव, क्योंकि कई लोग कह रहे हैं कि न्यू ईयर का मतलब हैप्पी न्यू ईयर नहीं हुआ, अनहैप्पी न्यू ईयर हो गया. सो दीज काइंड ऑफ रिएक्शंस आर कमिंग अप एंड ओके ओके. So we are getting these kinds of reactions that there are certain kind of restrictions, there are certain kinds of unnecessary restrictions imposed in GST rules. So leading us to the path that whether in the self-compliance regime, what has to be the best way for the SSC? SSC ko kya karna chahiye self-compliance regime mein, or how the technology is going to make all these things happen? That has all been introduced by way of amendments in GST rules. So let us discuss first of all the amendment which is restriction on availing ITC. So restriction on availing ITC, how it has been amended. So as we all know that there is a rule called 36(4) under GST rules 2017. Rule 36(4) has been a very controversial rule since beginning. The rule was initially introduced with the thought to curb the fake invoice, fake ITC taking by the registered tax persons. So 9th October 2019, the rule was introduced that whatever ITC it is appearing in GSTR 2A, whatever eligible ITC is appearing in 2A, hum uska 10% addition le sakte hain. So we can add 10% more to it and hum uski input le sakte hain. So ITC ke jo provisions the, initially it was introduced in 9th of October 2019, it was 20%. Then immediately in December 2019, it was lowered down to 10% more. And now finally, with the new year, it has been more restricted to 5% only. So now the rule says ki whatever ITC is appearing in GSTR 2B, I mean ki aapki jo GSTR 2B ke andar eligible ITC aa rahi hai, we can take additionally 5% more of that particular ITC as a in our input in our 3B. So previously, rule was about 20%, which was only for 2 or 3 months. Then 10% rule was applicable in the last 1 year. And now at the end of 2020, and with effect from 2021, jo rule hai, it has been laid out that ITC can be availed, jo sirf 5% additional ITC aur hum le sakte hain. So, ab, aur us samay mein farak kya hai ki at that point of time, there was a document called GSTR 2A. And there was no GSTR 2B. So पहले कोई 2B नहीं होता था GSTR 2B, but अब GSTR 2B आ गया है और वो GSTR 2B is giving more filtered information. So GSTR 2B is in a way a very segregated document, very categorical document, and that document is giving everything, every detail, like कि आपका eligible ITC कितना है, what is your ineligible ITC, where are you required to pay GST and reverse charge. So वो जो 2B है, that is a more categorical document, and उस कैटेगोरिकल डॉक्यूमेंट और स्टेटमेंट के बेसिस पे इट हैज बीन मेंशनड इन द लॉ दैट 2B में आप जो इनपुट है, एलिजिबल इनपुट आपके पास आ रही है, उस पर आप एडिशनल 5% और ले सकते हैं एंड दैट इनपुट ओनली कैन बी टेकन बाय द एसएससी इन हिज GSTR 3B रिटर्न्स. और इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी रिसेंटली लास्ट सैटरडे वी हैव डिस्कस दैट देयर इज अ QRMP स्कीम विच हैज बीन फ्लोटेड फॉर द न्यू टैक्स पेयर्स हैविंग टर्नओवर अप टू 5 crore. सो जो क्वार्टरली रिटर्न मंथली टैक्स पेमेंट का ऑप्शन है वो QRMP स्कीम मंथली टैक्स पेयर क्वार्टरली टैक्स जो 5 crore से इनका कम का टर्नओवर है उनके लिए इंट्रोड्यूस हो गई थी. सो QRMP स्कीम प्लस इसको 105% जो हमको कंप्यूट करना है उसका मैकेनिज्म ये बताया गया कि वट एवर इन्वॉइसिस जो नॉर्मल टैक्स पेयर्स हैं
उन्होंने इनवॉइस अपलोड करके GSTR 1 में और रिटर्न भेज दी हो, दोनों कंडीशंस पूरी होना जरूरी है। सो वो इनवॉइसेस आप देखेंगे, प्लस जो इनवॉइसेस आपके क्वार्टरली टैक्स पेयर्स ने इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी को यूज करके फर्निश कराए हैं। सो टोटली 11 तारीख को जो टोटल हमको देखना है वो देखना है 11 तारीख का जो GSTR 2 भी होगा, रेसिपियंट को 11 तारीख का GSTR 2 भी देखना है। उस 2B के अंदर दोनों तरह की इन्फॉर्मेशन आ रही होगी। इन्फॉर्मेशन नंबर 1 इज विच हैज बीन अपलोडेड बाय द नॉर्मल सप्लायर्स। सेकेंडली वो इन्फॉर्मेशन आएगी जो क्वार्टरली रिटर्न टैक्स पेयर्स ने अभी जो रिसेंट नई स्कीम में इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी के थ्रू अपलोड करी है। सो उन दोनों का टोटल जो एलिजिबल ITC आ रही है उस एलिजिबल ITC का 105% ही इनपुट लिया जा सकता है। सो 5% एडिशनल इनपुट कैन बी टेकन। एंड द पॉइंट टू नोट हियर इज दैट कि पहले जो प्रोविजन था वो प्रोविजन कहता था कि GSTR 2A के अंदर सिर्फ अपलोड कर दिया गया हो, सो GSTR 1 फाइल होना जरूरी नहीं था। यानी कि मेरा सप्लायर जो है उसने अगर GSTR 1 के अंदर अपलोड कर दिया, ओनली अपलोडिंग, सो दैट अपलोडिंग विल मेक माई GSTR 2A, बिकॉज उसने GSTR 1 भरा, मेरा GSTR 2A बन जाएगा। एंड दैट GSTR 2A के बेसिस पे एक बहुत बड़े प्रॉब्लम होता था कि दैट दिस 2A किस दिन का लेना है, हमें 11 तारीख का लेना है या 12 तारीख की मॉर्निंग का लेना है। बट द लॉ वॉज लाइक कि इट हैज़ टू बी टेकन ऑन द ड्यू डेट ऑफ GSTR 1 फाइलिंग। सो आइडियली वो 11 तारीख की रात का होना चाहिए था, 11:59 तक का, 23:59 तक का। बट प्रॉब्लम ये हो रही थी कि वो 2A उस समय अपलोड कौन करेगा, उस समय डाउनलोड कौन करेगा, 2 मतलब 1 के बेसिस पे 2A जो डाउनलोड होना है वो कैसे होगा। सो फॉर दैट ओनली नाउ GSTR 2B हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड, एंड दिस GSTR 2B इज ऑटो पॉपुलेटेड बेस्ड ऑन द रिटर्न्स फाइल्ड बाय योर सप्लायर। सो अगर आपके सप्लायर ने रिटर्न फाइल 11 तारीख तक कर दिया है, उसी के इन्वॉइसेस GSTR 2B के अंदर दिखते हैं, और बाकी जो इन्वॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी को यूज करके फ्यूचर में क्वार्टरली रिटर्न मंथली टैक्स पेमेंट स्कीम में जो टैक्स पेयर्स हैं अप टू 5 करोड़ वाले वो जो फर्निश करेंगे, उन दोनों का जो टोटल है वो आपके 2B में आएगा और उसका 105% ही लिया जा सकता है, यानी कि 5% एक्स्ट्रा। सो पहले 20% था एक्स्ट्रा, फिर 10% हुआ और अब 5% रह गया। इंपॉर्टेंट बात यह है दैट दिस प्रोविजन इज एप्लीकेबल फ्रॉम 1st of January 2021। सो व्हेन वी आर फाइलिंग द GSTR रिटर्न ऑफ December 2020 वी हैव टू फॉलो दिस प्रिंसिपल। सो GSTR 3B December 2020 की फाइल करते समय भी आपको रिस्ट्रिक्शन को ध्यान में रखना पड़ेगा। 20 तारीख को हम GSTR 20 जनवरी को हम GSTR 3B दिसंबर का फाइल करेंगे, उस समय हमें देखना है कि हम जो 2B में आ रहा है एलिजिबल ITC उसका 105% ही हाईएस्ट इनपुट लें, यानी कि एडिशनल 5%। और इसका पहले देर वॉज नो एग्जैक्ट यू नो काइंड ऑफ पेनल्टी कि वॉट कैन हैपन इफ समबडी इज नॉट डूइंग सो, बट नाउ लॉ हैज बीन मेड सो स्ट्रिक्ट दैट अगर कुछ भी इसमें गैप रहता है, सो दे आर ट्राइंग टू प्लेस ऑल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ऑल द टेक्नोलॉजी, ऑल द यू नो सिस्टम इंटीग्रेशंस आर सपोज टू हैपन, जिसकी वजह से इफ एनीबडी इज ट्राइंग टू यू नो डिफॉल्ट इन दिस पर्टिकुलर रूल, दैट विल बी ऑटोमेटिकली ट्रिगर्ड। उसका ऑटोमेटिक डिपार्टमेंट को जानकारी मिल जाएगा और वॉयलेशन जो है इट कुड इवन लीड टू सस्पेंशन ऑफ योर रजिस्ट्रेशन, आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड किया जा सकता है, एंड इवन सस्पेंशन से आपको कितना बड़ा नुकसान हो सकता है वो भी लॉ में अमेंड कर दिया गया है, विच वी आर गोइंग टू डिस्कस इन नेक्स्ट स्लाइड्स। सो दिस इज द रूल। सो लेट्स अंडरस्टैंड विद दिस अ सिंपल कैलकुलेशन विच सेज कि अगर मान लीजिए आपकी इनवॉइसिस के हिसाब से इफ यू आर हैविंग एक्चुअल ITC, इफ यू से कि मेरे पास इतने इन्वॉइसिस हैं, सो एज पर इन्वॉइसिस आपकी ITC हो सकती है IGST में 130 रुपीज, CGST में 230, SGST में 230। बट आप इन्वॉइस के बेसिस पे इनपुट ना लें, GSTR 2B जो नया डॉक्यूमेंट अब जनरेट हुआ है उसमें हमको देखना पड़ेगा इफ दैट GSTR 2B हैज ITC ऑफ इट शोज द ITC ऑफ टैक्स चार्ज बाय डोमेस्टिक सप्लायर्स। मतलब 2B के अंदर बहुत ही डिफरेंट कैटेगरीज, लाइक आइस गेट से जो डेटा है हमारे इम्पोर्ट्स के ऊपर, आपके जो रिवर्स चार्ज में आपको जिस पर टैक्स भरना है वो इन्फॉर्मेशन भी होती है। सो वन ऑफ दोज इन्फॉर्मेशन इज ITC ऑफ टैक्स चार्ज बाय डोमेस्टिक सप्लायर, यानी कि इंडिया जो मैंने परचेज करा है उस पर मेरे पे कितना सप्लायर ने GST चार्ज करा है। सो वो जो ITC सपोज अपने एग्जाम्पल में हमने लिया कि 2B के अंदर जो है वो सिर्फ 120, 240 और 240 आ रही है, सो वॉट विल हैपन इन दैट सिनेरियो। सो आपके पास इन्वॉइसेस हैं जिसपे GST 130 रुपये, 230 रुपये, 230 रुपीज मिल रही है, बट जो आपके 2B में आ रहा है दैट इज ओनली 120, 240, CGST की ज्यादा आ रही है, क्योंकि हो सकता है पिछले महीने के इन्वॉइसेस हो जो नेक्स्ट महीने अपलोड हुए हो। सो 2B के अंदर जो CGST की ITC है वो ज्यादा आ रही है, बट IGST की ITC कम आ रही है। सो नाउ अब उसमें भी हमें देखना है कि ये तो पूरी ITC है,
what we have to do, we have to reduce the ineligible ITC out of this thing. So 120 में से जो ineligible ITC है, वो भी 2B के अंदर देखिए. Nowadays 2B has a specific option that you can see the ineligible ITC. It auto populates. They will it will categorize कि भाई this is the ITC total ITC which has been filed, which has been furnished on the basis of suppliers who have furnished their returns. उसमें से ineligible कितना है? वो भी वो दिखाता है. So we have to reduce the ineligible ITC out of the total ITC. So net eligible ITC जो आएगा 115 in case of IGST, 215 in case of CGST and 215 in case of SGST. उसमें additionally, previously it was allowed up to 10% but now it has been reduced to 5% only. यानी कि सिर्फ 5% extra ITC ली जा सकती है. तो 115 में 6 रुपए जुड़ेंगे, 215 में 11 रुपए जुड़ेंगे and similarly in case of SGST. So basically total domestic ITC जो आपको एक्चुअली मिलने वाली है वो 121 रुपए हो गई, 226 रुपए हो गई और 226 रुपए हो गए एसजीएसटी में भी. और अगर आप देखें तो आपके पास इनवॉइस थे 130 के. सो इनवॉइसेस एक्चुअली में 130 के थे बट आईटीसी अपनी सिर्फ 120 बन रही और जो 9 रुपीज का आईटीसी है आईजीएसटी में, 4 रुपीज का है सीजीएसटी और 4 रुपीज एसजीएसटी. ये आपको रिकंसिलेशन के बेसिस पे नेक्स्ट मंथ के रिटर्न के अंदर लेना पड़ेगा. सो बेसिकली प्रोविजन पुराना ही है बट प्रोविजन हैज बीन इट हैज बीन मेड मोर स्ट्रिक्ट. Previously it was only 10%, now it is only 5%. अब सिर्फ 5% additional ITC ली जा सकती है. And most important thing, अब provision को ज़्यादा rigorously follow कर रहा है department, because पहले कोई GST या 2B type का statement नहीं होता था जिसमें सब कुछ साफ साफ नहीं दिखता था और SSC के पास कहने कोई बात होती कि GST या 2A जो है, that is जो हमने GST या 2A download करा है वो हमने due date of return filing by supplier, यानी कि 11 तारीख का 2A download नहीं है हमारे पास. और उसमें कुछ ऐसे क्लियर होता भी नहीं था कि वो 11 तारीख का 2 है या 12 तारीख का 2 है, उसका कुछ पता नहीं चलता था. इवन आप 20 तारीख को भी 2A डाउनलोड करते थे तो वो भी डाउनलोड हो जाता था बट उसमें कोई डेट नहीं आती थी. बट अब जो 2B जनरेट हो रहा है स्टेटमेंट पोर्टल पे आप सबके दिख भी रहा होगा, दैट स्टेटमेंट इटसेल्फ इज बेस्ड ऑन द डेटा विच इज अपियरिंग इन योर 2A ऑन 11th, यानी कि आपके सप्लायर की जीएसटी रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट के ऊपर. सो 2B एक नया स्टेटमेंट आ गया है और अब जो फोर्स ही करा जा रहा है दैट इवन इफ यू फाइल्ड द रिटर्न्स ऑफ दिसंबर, नवंबर के रिटर्न फाइल करते समय आपको दिखा होगा कि वो ऑटो पॉपुलेटेड 3B आ रही है और उस 3B में जो ऑटो पॉपुलेटेड इनपुट टैक्स क्रेडिट है उसके ऊपर अगर आप 10% एडिशनल जैसे ही ले रहे हैं इमीडिएटली एक मैसेज ऊपर फ्लैश हो रहा है दैट दिस इज इन वायोलेशन ऑफ रूल, दिस मे बी इन वायोलेशन ऑफ रूल 36 सब रूल 4. सो ये जो ईज ऑफ मतलब ईज ऑफ डूइंग बिजनेस तो डिपार्टमेंट के लिए हुई अलग ही है बट हाँ जो टेक्नोलॉजी का यूज करके डिपार्टमेंट ने या जीएसटी नेटवर्क ने इसको जिस तरह से सेटअप करा है, इन फ्यूचर इफ दिस रूल इज नॉट फॉलोड मे बी वी हैव टू फेस नोटिसेस एज वेल एज द डेटा रिक्वायरमेंट्स और द रिकंसिलेशन इज रिक्वायर्ड फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफिसर्स फ्रॉम द टैक्सपेयर्स. सो दिस रूल शुड बी फॉलोड, इज एडवाइजेबल टू बी फॉलोड. हाउएवर वी बिलीव दैट दिस रूल हैज इट्स ओन लिमिटेशंस बिकॉज दिस रूल is in violation or it may be in contravention of the act, because act may there's no such restriction under the act which says that you have to take this particular input as in this particular fashion. But rules are exercising their delegated legislation, rules are not in consonance with that, so this may be challenged in court sooner or later. But at this point of time, aaj ki tarikh mein agar hum baat kare, court mein jab challenge hoga tab hoga, but aaj ki tarikh mein hame yahi rakhna padega, try to follow this particular rule. And if you are taking 5% additional advantage, then please keep a proper reconciliation. अपना GST के जो input का reconciliation है उसको बहुत ही properly रखना पड़ेगा कि आपने जो plus 5% extra लिया है वो किसका लिया है plus और important बात ये कि जो अब next आप लेने वाले हैं अगले महीने, जैसे आप जो जिनके जो जिन suppliers ने पहले नहीं furnish करा था उनका जब आप next month लेने वाले हैं, so वो pro rata basis पे लेंगे और उसके जो calculation है reconciliations के through, that calculation as well as reconciliation should be absolutely correct, otherwise you may face department notices soon. So this is the amendment in GST in rule 36.4 with regard to the availability of ITC. Now restriction has been imposed on use of ITC. So abhi tak hum baat kar rahe the ki aapke paas ITC hoti thi based on invoices, you were checking that you have ITC because you were fulfilling all the conditions. आपके पास invoice होता था, goods and services receive हो गई होती थी and
टैक्स पेमेंट वाली जो कंडीशंस थी वो अभी तक शायद प्रॉपरली हम फॉलो नहीं कर रहे थे कि सप्लायर ने टैक्स पे कर दिया, बट हम 2A देख के सेटिस्फाई हो जाते थे. सो ऐसा भी कंडीशन पूरी होने पे इनपुट वॉज अलाउड. बट इफ यू सी द पोजिशन इज दैट कि अब पहले अवेलेबिलिटी ऑफ ITC के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई दैट इट शुड बी रिस्ट्रिक्टेड ओनली टू 2B+5%, एंड दैट टू 2B में जो पूरी ITC आ रही है उसका 5% नहीं, 2B में सिर्फ जो एलिजिबल ITC आ रही है उसका एडिशनल 5% आप ले सकते हैं. और एक रिस्ट्रिक्शन जो अब और इम्पोज कर दी गई है वो यूसेज पे भी कर दी गई है. नाउ सपोज आई एम अज्यूमिंग दैट आपने रूल 36(4) के अकॉर्डिंग इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल कर ली है, नाउ यूसेज पे रिस्ट्रिक्शन है दैट इज मोर हार्श. सो सेकेंड लेग पे कहाँ पे रिस्ट्रिक्शन लगाई जा रही है कि रूल 86(b) हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड. सो रूल 86(b) इज अ न्यू रूल विच हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड एंड इट सेज that whatever ITC you have in your credit ledger, you can use only 99% of that to pay output tax liability. So suppose aapka jo output tax payable hai, it is 100 rupees, then you have to pay at least 1 rupees in cash. You cannot, suppose if you have ITC of 120 rupees, but aapka jo output tax payable hai, that is 100 rupees only. So ab tak hum kya karte the, till date, what we were doing, that we were simply paying the output tax, entire output tax through our ITC. सो अब तक हम पूरी ITC को यूज कर अपना अपना जो टैक्स है वो पे कर रहे थे, बट नाउ डिपार्टमेंट हैज रिस्ट्रिक्टेड दिस. दे हैव इम्पोज्ड अ कंडीशन दैट यू कैन यूज ओनली 99% ऑफ योर इनपुट टैक्स क्रेडिट एंड एटलीस्ट 1% टैक्स तो आपको कैश में देना ही पड़ेगा. इसकी एप्लीकेबिलिटी है, दिस इज एप्लीकेबल टू टैक्स पेयर्स हैविंग मंथली टैक्सेबल सप्लाई एक्सीडिंग ₹50 lakhs. सो ये सबके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है. छोटे बिजनेस होल्डर, छोटे बिजनेस जो करने वाले हैं जिनका टर्नओवर बहुत 50 लाख से कम है उनके ऊपर ये एप्लीकेबल नहीं है. ये उन्हीं पे एप्लीकेबल है जिसको जिसका जो मंथली टर्नओवर है वो 50 लाख रुपए से ऊपर है. तो मैं एक तरह से बात करूँ तो क्वार्टरली रिटर्न वाली स्कीम में जो पर्सन हैं उनके लिए शायद ये एप्लीकेबल नहीं करने की सोची होगी उन्होंने, क्योंकि वहाँ पे भी 50 लाख रुपीज़ की लिमिट थी इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी में. सो मे बी दैट वॉज द इंटेंशन टू कीप द लिमिट अप टू 50 लाख रुपीज़ ओनली, और मंथली देखना है हमको कि उसके हर महीने की सप्लाई अगर 50 लाख से कम है तो उसको इस रूल को फॉलो करने की जरूरत नहीं है. सो एज्यूमिंग द केस इज कि एक किसी पर्टिकुलर मंथ में मेरी सप्लाई 50 लाख से नीचे है और दूसरे में 50 लाख से ऊपर है, तो जिस मंथ में 50 लाख से ऊपर सप्लाई है उस पर्टिकुलर मंथ की जब मैं रिटर्न फाइल करूंगा, व्हेन आई विल बी फाइलिंग द रिटर्न ऑफ द मंथ वेयर माय सप्लाई मंथली टैक्सेबल सप्लाई एक्सीड्स 50 लाख रुपीज, इन दैट पर्टिकुलर मंथ आई हैव टू फॉलो दिस रूल दैट आई हैव टू पे द आउटपुट टैक्स यूजिंग 99% ऑफ ITC एंड 1% इन कैश. अब ये जो 50 लाख रुपीज का टर्नओवर है उसको कंप्यूट करते समय मंथली टैक्सेबल सप्लाई में जब 50 लाख कैलकुलेट करेंगे तो 50 लाख में दो चीजों को आउट कर दिया गया. वन थिंग इज दैट यू नीड नॉट कंसीडर द एग्जेम्प्ट सप्लाइज एंड सेकंड दैट यू नीड नॉट कंसीडर द जीरो रेटेड सप्लाइज, यानी कि सप्लाइज मेड टू SEZ एंड एक्सपोर्ट्स जो हमारा टर्नओवर है और जो एग्जेम्प्ट सप्लाइज हैं इन तीनों को 50 लाख के लिमिट में इंक्लूड नहीं करना है. तो हमें जो मंथली टैक्सेबल सप्लाई हमारा देखना है कि हम पे रूल लगेगा नहीं लगेगा, उसको कैलकुलेट करते समय 50 लाख के टर्नओवर में अपना एक्सपोर्ट का टर्नओवर नहीं लेना है, SEZ सप्लाई का टर्नओवर नहीं लेना है एंड एग्जेम सप्लाई नहीं लेनी है. सो इन दिस फैशन रूल 86(b) हैज टू बी इम्प्लाइड. थर्ड थिंग, ये जो 1% टैक्स अपन को कैश में पे करना है इट शुड रिलेट टू योर आउटवर्ड सप्लाईज ओनली. कोई कह सकता है कि साहब मैंने रिवर्स चार्ज में जो GST पे करा है वो मैंने कैश में पे करा है, सो वो मेरे टोटल रिटर्न में व्हाटएवर टैक्स आई एम सपोज टू पे इन द टोटल रिटर्न उसका 1% रिवर्स चार्ज में भी था और रिवर्स चार्ज वाला मुझे कैश में ही पे करना होता है, बट ये उसके लिए एप्लीकेबल नहीं है. ये सिर्फ उसी के लिए एप्लीकेबल है जो आपको अपनी सेल के ऊपर टैक्स देना आता है, जैसे हम आउटवर्ड सप्लाई के ऊपर टैक्स करते हैं. रिवर्स चार्ज में आपको कैश पे जो GST पे करके और फिर आप उसके इनपुट लेते थे, दैट प्रोविजन विल स्टिल कंटिन्यू एंड दैट प्रोविजन विल नॉट इफेक्ट दिस पर्टिकुलर प्रोविजन. तो यानी कि वो प्रोविजन अपना अलग ही चल रहा है और अब उसके अलावा अगर आपका 50 लाख रुपीज से ऊपर का मंथली टैक्सेबल सप्लाई है excluding zero rated and exempt supplies, तो आपको अपना particular उस month का tax 99% ITC use करके pay करना है और 1% आपको cash में ही payment करना पड़ेगा. इसके अलावा एक और important बात है कि कई government supplies के case में TDS deduct होता है. So TDS government से जो business कर रहे हैं the government deducts TDS. So that TDS which has been deducted, it will not be considered as cash paid. So keep this thing in mind. कोई कह सकता है कि मेरा तो already TDS deduct हो गया, बट द TDS विच हैज बीन डिडक्टेड, जो आपका डिडक्ट हो चुका है वो आपका ये नहीं माना जाएगा कि आपने कैश में GST वो पे कर दिया है 1%. उसको जब तक आप कैश लेजर में शिफ्ट नहीं करेंगे अपने TDS एक्सेप्ट करके, तब तक वो
नहीं माना जाएगा, और वो भी सिर्फ कैश लेजर में पेमेंट, कैश लेजर में पैसा शिफ्ट होता है, एक्चुअल पेमेंट जो होता है वो जीएसटीआर 3B के थ्रू ही होता है. सो प्लीज मेक श्योर एंड प्लीज डोंट बी कंफ्यूज दैट टीडीएस डिडक्शन विल नॉट बी कंसिडर्ड एज टैक्स पेस, इट हैज टू बी टोटल आउटवर्ड सप्लाईज का 99% थ्रू ITC एंड 1% थ्रू कैश. So rule 86B has been introduced, but it has certain exceptions also. कि किन-किन cases में rule 86B नहीं लगेगा. So now the important point to note here is that it has been linked to income tax also. So rule 86B उन लोगों को follow नहीं करना है, वो हम पढ़ने वाले हैं. यानी कि उनको ये सोचने की जरूरत नहीं है कि उनका 80% 99% जो tax है, it has to be paid in cash, it has to be paid through credit and 1% has to be paid in cash. So किन को सोचने की ऐसी जरूरत नहीं है, उस टैक्स पेयर को, या assuming if it is a proprietorship firm then the proprietor, if it is a HUF firm then करता, या if it is a company then MD or the partners, if it is a trust then the trustees. So if anybody, जैसे हम कहते हैं the main person who is running the business, in case of company only 2 persons have been included, MD यानी कि managing director and whole time director. Please make sure that please note here that if your company has executive director or any other director, वो include नहीं होंगे. So, अगर इनमें से किसी भी लोगों ने टैक्स, जो इनकम टैक्स पे करा है लास्ट टू फाइनेंशियल ईयर्स में, जिसकी ड्यू डेट निकल चुकी है, उस फाइनेंशियल ईयर का जो टैक्स है वो 1 lakh rupees से ऊपर का पे करा है दोनों सालों में, ये भी इंपॉर्टेंट है, ईच ऑफ द लास्ट टू फाइनेंशियल ईयर्स. सो जस्ट यानी कि किसी भी 2 साल में से किसी भी 1 साल में 1 lakh rupees से ऊपर का इनकम टैक्स पे किया होना चाहिए. सो इन बोथ द फाइनेंशियल ईयर्स, लास्ट टू फाइनेंशियल ईयर्स, दे शुड बी इनकम टैक्स विच हैज बीन पेड एक्सीडिंग 1 lakh rupees. तो अगर कंपनी, सपोज टैक्स पेयर खुद है, हो सकता है उसने खुद ने भी इनकम टैक्स पे करा, सपोज इफ इट इज अ पार्टनरशिप फर्म, तो पार्टनरशिप फर्म का खुद का असेसमेंट होता है इनकम टैक्स में. सो उसने अगर पिछले 2 सालों का उसका इनकम टैक्स देखा जाएगा, इफ दैट इनकम टैक्स इज पेड इज मोर देन 1 lakh rupees, देन इन दैट केस रूल 86B उनको फॉलो करने की जरूरत नहीं है. यानी कि वो अभी भी अपना जो आउटपुट टैक्स का पेमेंट है वो पूरा के पूरा इनपुट यूज करके कर सकते हैं. तो इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे है कि इट हैज नॉट बीन क्लैरिफाइड दैट इनकम टैक्स जो आपने पे करा है वो कैसे पे कराओ. जैसे अब इनकम टैक्स में भी आप जानते हो पे करने के तरीके होते हैं. इनकम टैक्स में होता है कि कुछ पेमेंट ऑलरेडी आपका टैक्स डिडक्शन के फॉर्म में हो जाता है, TDS कट जाता है शुरू में, कई बार होता है एडवांस टैक्स भी पे करते हैं इनकम टैक्स में. सो हाउ इट हैज टू बी कंप्यूटेड, हाउ 1 lakh limit हैज टू बी कंप्यूटेड, ये अभी तक तय नहीं हुआ है. कि अभी ये भी हो सकता है कि सेल्फ असेसमेंट टैक्स जो है वो 1 lakh rupees का पे होना चाहिए, यानी कि आफ्टर TDS जब आप रिटर्न भर रहे हैं तो आपने TDS का डिडक्शन ले लिया, आपने एडवांस टैक्स का डिडक्शन ले लिया, और उसके बाद जो आपका टैक्स बच रहा है वो रिटर्न फाइल करते समय वो आप भर रहे हैं, वो 1 lakh rupees होना चाहिए, या टोटल ग्रॉस टैक्स लाइबिलिटी 1 lakh rupees होनी चाहिए. दीज थिंग्स हैव नॉट येट बीन क्लैरिफाइड एंड वी मे एक्सपेक्ट द क्लैरिफिकेशन सून, बट वॉट वी अंडरस्टैंड इज दैट कि जो 1 lakh rupees होगा वो शायद तक आपका जो ग्रॉस आउटपुट, ग्रॉस इनकम टैक्स है, जो आपका आफ्टर इनकम टैक्स में जो अपन इनकम के बाद डिडक्शंस लेते हैं सेक्शन 80 के, उसके बाद जो टैक्स बचता है उस टैक्स पेबल की बात कर रहे हैं. 1 lakh rupees से ऊपर का टैक्स पे हुआ होना चाहिए लास्ट दोनों फाइनेंशियल ईयर्स में, जिसकी रिटर्न की ड्यू डेट निकल चुकी है. तो बिजनेस में इंपॉर्टेंट सिर्फ कंपनीज के लिए है दैट MD, कंपनी में सिर्फ MD और उसका होल टाइम डायरेक्टर 2 ही persons देखे जाएंगे. उसके अलावा बाकी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स, हो सकता है कि MD और होल टाइम डायरेक्टर ने नहीं पे कराओ 1 lakh rupees से ऊपर का टैक्स, बट हो सकता है किसी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने पे कराओ, तो कंसिडर नहीं किया जाएगा और उस पर्सन को रूल 86 भी फॉलो करना पड़ेगा, यानी कि उसको 1% टैक्स जो है वो कैश में पे करना पड़ेगा. सिमिलरली सेकेंड एक्सेप्शन इज दैट जिन लोगों ने अपने लास्ट फाइनेंशियल ईयर में, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में, दोज हु हैव क्लेम्ड द रिफंड ऑफ मोर देन 1 lakh rupees ऑन जीरो रेटेड सप्लाईज या फिर इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर में. तो GST में रिफंड, देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिफंड अंडर GST, बहुत सारे तरह के रिफंड होते हैं, कि हमने एक्सेस पेमेंट ऑफ टैक्स कर दिया उसका रिफंड होता है, हमने डीम्ड सप्लाईज करी उसका, डीम्ड एक्सपोर्ट्स करी उसका भी रिफंड होता है, इनफैक्ट जो रॉन्ग टैक्स पेड है उसका भी रिफंड होता है. सो देर आर मल्टीपल काइंड ऑफ रिफंड अंडर GST लॉ विच आर अलाउड, बट सिर्फ इन्हीं 2 कैटेगरी के लोगों को इंक्लूड किया गया है, दैट दोज हु हैव क्लेम्ड द रिफंड ऑफ मोर देन 1 lakh rupees ऑन जीरो रेटेड सप्लाईज और इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर, यानी कि जीरो रेटेड सप्लाईज यानी कि LUT मॉडल पे. सो आप जानते हो कि जीरो रेटेड सप्लाईज में देर आर 2 मॉडल्स, एक द पर्सन कैन पे कैन एक्सपोर्ट ऑन पेमेंट ऑफ IGST, एंड सेकेंड वन इज दैट कि वो LUT का बेनिफिट लेके बिना IGST पे करे एक्सपोर्ट कर सकता है. सो जिसने LUT में एक्सपोर्ट करा है
और डिपार्टमेंट से जाके मैनुअल, जिसको हम कहते हैं कि जीएसटी डिपार्टमेंट से रिफंड क्लेम करा है लास्ट ईयर में 1,00,000 रुपए से ऊपर का, और या फिर उसने जो रिफंड क्लेम करा है वो इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर में 1,00,000 रुपए से ऊपर का पिछले साल रिफंड क्लेम करा है, तो फिर उस पर्सन को इस जो करंट फाइनेंशियल ईयर जो चल रहा है उसमें रूल 86B को कंप्लाई करने की जरूरत नहीं है, यानी कि ही कैन पे ऑल द टैक्स ऑन यूजिंग हिज ITC ओनली, ही इज सपोज टू पे 1% मैंडेटरी इन कैश। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि 1,00,000 रुपीज जीरो रेटेड सप्लाईज में हमें ध्यान रखना है कि SEZ को जो सप्लाई करके रिफंड लेते हैं वो भी इंक्लूड होगा, क्योंकि SEZ की जो सप्लाईज होती है दे आर ऑल्सो जीरो रेटेड, सप्लाई टू SEZ और एक्सपोर्ट्स बोथ आर जीरो रेटेड, सो वो भी इसमें इंक्लूड होगी। तो रिफंड जो है वो एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन का नहीं देखना है, पूरे फाइनेंशियल ईयर का देखना है। पिछले फाइनेंशियल में हो सकता है आपने 5-6 एप्लीकेशन लगाई हो और सबका अगर टोटल 1,00,000 रुपए से ऊपर का है क्लेम जो आपने करा रिफंड, उस सिचुएशन में, या फिर आपने इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर यानी कि मेरा आउटवर्ड जो टैक्स की रेट है वो कम है और इनपुट की रेट ज्यादा है, उस मॉडल में आपका रिफंड बनता है GST में, और वहां पे आपने जो रिफंड लिया वो 1,00,000 रुपए से ऊपर है पिछले फाइनेंशियल ईयर में, इन दैट केस ऑल्सो देयर इज नो नीड टू फॉलो रूल 86B। थर्ड थिंग जिसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है, जिन्होंने अब तक वो दोज हैव डिस्चार्ज द टैक्स लायबिलिटी क्यूमुलेटिवली इन कैश इन एक्सेस ऑफ 1% करंट फाइनेंशियल ईयर। सपोज मेरे ऊपर ये दोनों रेस्ट कंडीशंस एप्लीकेबल नहीं हो रही है, यानी कि दोनों सिचुएशन से मैं आउट हूँ, बट अगर करंट फाइनेंशियल ईयर में मैं देखता हूँ कि अब तक जो मैंने कैश में पे करा है GST अब तक के जो मंथ्स का करंट फाइनेंशियल ईयर के, इफ दैट इज जो कैश में जो पे करा है वो 1% से ज्यादा है, यानी कि कैश पेमेंट मेरा 1% से ज्यादा है टोटल आउटपुट टैक्स का, तो भी मुझे इस पर्टिकुलर रूल को फॉलो करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आप बाय डिफॉल्ट ही 1% कैश में पे कर रहे हैं। तो एक तरह से निकल रहा है कि भाई जब आप बाय डिफॉल्ट 1% से ज्यादा कैश में पे कर रहे हैं तो आपको इस रूल फॉलो करने की जरूरत नहीं है। और फोर्थ इंपॉर्टेंट कैटेगरी जिसको एक्सक्लूड करा गया है फ्रॉम दिस रूल इज गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, PSUs पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, लोकल अथॉरिटी एंड और स्टैचुरी बॉडी। हालांकि देयर इज नो जस्टिफिकेशन व्हाई दिस एंटिटीज हैव बीन एक्सक्लूडेड फ्रॉम दिस रूल 86B, बट या शेयर डिपार्टमेंट वॉन्ट्स टू टारगेट ओनली दोज एंटिटीज विच आर क्लेमिंग फेक क्रेडिट्स विच आर जस्ट इशूइंग द इनवॉइसेज एंड नॉट मेकिंग सप्लाईज, एंड उनके इनवॉइसेज के बेसिस पे जो सामने वाली पार्टी है रिसिपिएंट है दे आर क्लेमिंग द इनपुट टैक्स क्रेडिट। सो मेक श्योर दैट इफ यू आर फॉलोइंग अंडर दिस कैटेगरी दीज फोर कैटेगरीज, इन दैट केस यू नीड नॉट टू वरी अबाउट रूल 86B। रूल 86B विल नॉट बी एप्लीकेबल इन योर केस, विच सेज दैट यू हैव टू पे एट लीस्ट 99% ऑफ योर टैक्स यूजिंग ITC एंड 1% एट लीस्ट यू हैव टू पे थ्रू योर कैश। नाउ थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग इज ब्लॉकिंग ऑफ GSTR1 और इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। सो फर्स्ट टू अमेंडमेंट्स विच वी हैव डिस्कस्ड वर पर्टेनिंग टू ITC, दैट अब ITC के अवेल करने पर रेस्ट्रिक्शन लगाई गई। सेकेंड वन वॉज कि अब अपने अवेल कर लिए बट उसको यूज करने पर भी रेस्ट्रिक्शन लगा दी गई है, और थर्ड इंपॉर्टेंट अब जो आया है वो आया कि आपकी GSTR1 ब्लॉक कर सकते हैं किस किस सिनेरियो में। सो देर आर सर्टेन सिनेरियोज इन विच देव आस्क्ड, देव प्रिस्क्राइब्ड दैट योर GSTR1 फाइलिंग कैन बी ब्लॉक्ड, और दोज हु आर ऑप्टिंग क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट स्कीम QRMP स्कीम, उनकी जो इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी की वो 1 से 13 तारीख तक अपने इन्वॉइसिस को अपलोड कर सकते हैं और GSTR1 क्वार्टरली एंड पे फाइल कर सकते हैं, और इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी को यूज करके मंथली अपने इन्वॉइसिस फर्निश कर सकते हैं, तो उनके GSTR1 या फिर IFF ब्लॉक हो जाएगा सर्टेन सिनेरियोज में। सो रूल 59(5) जो आया है इसके लिए, इट सेज दैट टैक्स पेयर्स फाइलिंग मंथली रिटर्न, तो जो टैक्स पेयर मंथली रिटर्न के अंदर है, अब इसमें कैटेगरीज हैं, तो जो टैक्स पेयर्स अगर मंथली रिटर्न फाइल कर रहा है उस केस में अगर उसने 2 बार GSTR3 भी नहीं भरी अपनी तो उसकी GSTR1 ब्लॉक हो जाएगी। इसी तरह से टैक्स पेयर्स फाइलिंग क्वार्टरली रिटर्न, जो क्वार्टरली ऑप्शन में चल रहे हैं QRMP हो सकता है, सो क्वार्टरली रिटर्न जो फाइल कर रहे हैं, इफ देयर इज अ डिफॉल्ट इन फाइलिंग GSTR3B ऑफ 1 month, किसी भी एक महीने की अगर GSTR3B फाइल नहीं करी, इन दैट केस देयर GSTR1 फाइलिंग विल ऑल्सो बी ब्लॉक्ड। GSTR3B नहीं फाइल करने से GSTR1 ब्लॉक हो जाएगी। एंड थर्ड, taxpayers eligible to use ITC of 99%, which is rule 86B. तो अगर जो जिन taxpayers के ऊपर rule 86B लागू हो रहा है, यानी कि उनको अपना जो tax का payment है वो 99% ITC से करना है और 1% cash से करना है, उन लोगों ने भी अगर 1 month का अपना GSTR3B नहीं भरा तो उनका GSTR1 automatically block हो जाएगा।
So purpose of blocking GSTR 1 is that there are many persons who are just putting and uploading the invoices in GSTR 1. उसके बेसिस पे जो रेसिपिएंट होता था वो देखता था कि ओके GSTR 1 में सर GSTR 2A में जो डेटा है वो आ चुका है, GSTR 2B के अंदर भी आ गया है, नाउ आई कैन क्लेम ITC. बट एट द सेम टाइम ही वॉज नॉट फाइलिंग GSTR 3B. सो आप सब जानते हो कि टैक्स का जो एक्चुअल पेमेंट होता है वो GSTR 3B के थ्रू होता है, GSTR 1 के थ्रू टैक्स का पेमेंट नहीं होता. सो देयर वर मेनी एसएससीज हु आर जस्ट अपलोडिंग GSTR 1 एंड नॉट फाइलिंग GSTR 3B. सो उनकी GSTR 1 को ब्लॉक कर दिया जाएगा अगर उन्होंने GSTR 3B फाइल नहीं करी तो. सो अलग अलग कैटेगरीज के लिए अलग अलग साइकिल्स है कि जो मंथली वाले हैं उनको 2 महीने के रिटर्न GSTR 3B फाइल नहीं करेंगे तो GSTR 1 ब्लॉक हो जाएगा और बाकियों के लिए एक एक महीना. इसके बाद है सस्पेंशन एंड कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन. नाउ दीज आर वेरी हार्श प्रोविजंस इंट्रोड्यूस्ड अंडर GST रूल्स. सस्पेंशन हम सब जानते हैं कि ऑफिसर्स के पास ऑलरेडी पावर थी कि वो हमारे रजिस्ट्रेशन को सस्पेंड कर सकते थे, कैंसिल कर सकते थे. दे हैव ऑल द पावर्स, दे वर गिवन पावर्स रिसेंटली दैट इफ दे फील एनी काइंड ऑफ डिफॉल्ट इज देयर ऑन बेसिस ऑफ एनी डेटा एनालिटिक्स, दे फील दैट द एसएससी इज नॉट परफॉर्मिंग इन अ लीगल वे, इन दैट केस दे हैड द राइट टू सस्पेंड द रजिस्ट्रेशन और दे कुड इवन कैंसिल योर रजिस्ट्रेशन. सो नाउ उस रूल्स के अंदर जो है अमेंडमेंट कर दिए गए हैं. अमेंडमेंट ये है कि सबसे पहले कैंसिलेशन की जो कंडीशंस हैं वो बढ़ा दी गई हैं. सो प्रीवियसली देयर वर ओनली 3 कंडीशंस इन व्हिच ऑफिसर्स वर अलाउड टू कैंसिल द रजिस्ट्रेशन. नाउ मोर कंडीशंस हैव बीन एडेड व्हिच सेज कि सबसे पहले कंडीशन है ITC अवेल्ड इन वायलेशन ऑफ सेक्शन 16. सो वी नो कि जो ITC हमको मिलती है वो मिलती है सेक्शन 16 में. सो इफ देयर इज अ व्यू ऑफ डिपार्टमेंट ऑफिसर दैट इट दिस ITC व्हिच यू हैव क्लेम्ड इन योर GSTR 3B इट इज इन वायलेशन ऑफ सेक्शन 16, यानी कि सेक्शन 16 में कुछ भी हो सकता है कि सपोज कि 2B से आपको 5% एडिशनल लेना था, वो भी सेक्शन 16 में लिखा है. 180 डेज में इनपुट टैक्स डेटर्स को मतलब क्रिएटर्स को पेमेंट नहीं करेंगे, सो 180 डेज में हमको रिवर्सल करना था इनपुट टैक्स रेट का, वो भी सेक्शन 16 में लिखा है. ऐसे ही सेक्शन 16 में लिखा है कि आप अप्रैल टू मार्च की जो GSTR जो मंथ्स हैं उनसे रिलेटेड जो इनपुट है वो नेक्स्ट सेप्टेम्बर तक ले सकते हैं मैक्सिमम, या फिर एनुअल रिटर्न फाइल करने तक ले सकते हैं, विच एवर इज अर्लियर. सो सेप्टेम्बर अभी तक अर्लियर चल रहा है हर अब तक के जो साल गए उसमें. सो अप्रैल टू मार्च तक का हम जानते हैं कि जो इनपुट हमारा रह गया है वो हम सेप्टेम्बर तक ले सकते हैं नेक्स्ट ईयर के. सो इफ इट इज टेकन बियॉन्ड सेप्टेम्बर तो अगेन इट इज अ वायलेशन ऑफ सेक्शन 16. अगर आपने किसी नॉन बिजनेस एक्सपेंडिचर की इनपुट ले ली, अगेन इट इज अ वायलेशन ऑफ सेक्शन 16. सो सेक्शन 16 इज अ बिग सेक्शन विच प्रिस्क्राइब्स मेनी कंडीशंस. सो कैंसिलेशन प्रोविजंस नाउ हैव बीन अमेंडेड एंड दे सेज that if there is a viewpoint that you have availed the ITC in violation of section 16, यानी कि आपने section 16 में जो लिखी है बातें उनको बिना पालना करते हुए input tax credit ले ली है तो आपका registration cancel किया जा सकता है. इसी तरह से आपने जो GSTR 1 भरा है किसी भी 1 या 2 महीने का उसमें जो supply दिखाई है वो तो ज़्यादा दिखाई है और GSTR 3B के अंदर जो data है वो कम है तो भी आपका registration cancel करा जा सकता है, which is a very common problem कि लोगों का GSTR 1 versus 3B reconciliation जब करते हैं at that point of time they find that their GSTR 1 has more supplies, उस वहाँ पे ज़्यादा turnover दिखाया हुआ है और 3B के अंदर कम है because 3B में there are certain adjustments also. तो अगर ऐसा है तो भी आपका registration cancel करा जा सकता है. अब इसके अलावा rule 86B जो अपन ने भी discuss करा that you have to pay your tax of 1% at least in cash, उस rule के अंदर अगर आप violation कर रहे हैं तो भी आपका registration cancel करा जा सकता है. and इसके अलावा एनी काइंड ऑफ कंपैरिजन ऑफ डेटा विच डिपार्टमेंट फील्स दैट देयर इज अ प्रॉब्लम इन योर डेटा और देयर इज सर्टेन एनोमली, कुछ गड़बड़ है, उन्हें ऐसा फील हो रहा है या कुछ भी उनका ऐसा लग रहा है कि ये जो पर्टिकुलर डेटा है कहीं दूसरी जगह से रिकनसाइल नहीं कर रहा है. सपोज आपने GST के रिटर्न में दिखा रखा है टर्नओवर 100 crores का और इनकम टैक्स में दिखा रखा है कुछ और. सो इस तरह की कोई भी एनोमली या कोई भी डेटा कंपैरिजन जब उनको लगता है विच दिस फील, देन इन दैट केस ऑल्सो दे कैन कैंसिल योर रजिस्ट्रेशन. और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि अगर आपके आउटवर्ड सप्लाईज का रिकन्सिलेशन यानी कि GSTR 1 और 3B और आपके ITC का रिकन्सिलेशन यानी कि GSTR 2B और GSTR 3B इनमें भी आपस में मिसमैच है तो भी इस डेटा कंपैरिजन के बेसिस पे योर रजिस्ट्रेशन कैन बी कैंसिल. सो फॉर कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन वेरी हार्श प्रोविजन हैव बीन इंट्रोड्यूस्ड. एंड यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है दैट इन सेक्शन 16 हम सब जानते हैं देयर मे बी मल्टीपल व्यूज. सपोज फ्यू पीपल फॉलो रूल ऑफ 180 डेज. They say that if we do not make the payment to our creditors in 180 days, अगर हम 180 दिन में पेमेंट नहीं कर रहे हैं तो हम ITC रिवर्सल कर देंगे. But many people are
they are who are not following this rule. They say कि भाई हम इसको नहीं करेंगे क्योंकि ये रूल जो है वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस या व्हाटएवर है, मतलब हर कोर्ट में चैलेंज्ड है, काफी सारे उनके रीजंस होते हैं, दे डोंट फॉलो. तो अब जो डिपार्टमेंट के पास पावर है कि वो अपने हिसाब से अगर उनको लगता है कि आप इस रूल को फॉलो नहीं कर रहे हैं, सो वो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर सकते हैं. और कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन के बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, वो भी हम डिस्कस करेंगे कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन से क्या क्या हो सकता है. सो कैंसिलेशन से पहले दे नीड टू सस्पेंड योर रजिस्ट्रेशन. So rule 26, rule 21A has been introduced. कि अगर मान लीजिए ऊपर बताई हुई कोई भी conditions हैं जो मैंने आपको बताई cancellation की, if there are any conditions, so first of all officer will issue you a suspension letter that your registration has been suspended. Now prior to amendment, अभी से पहले क्या होता था, that officer used to give you a show cause notice that आपको मतलब बताना रहेगा कि आपका registration cancel हम कर रहे हैं, या फिर वो आपको देता था कि भाई आप ये आपके डेटा में डिफरेंस है, सो एक्सप्लेन व्हाई देयर इज अ डिफरेंस इन जीएसटीआर 3B, जीएसटीआर 1 और एनीथिंग. बट नाउ डायरेक्ट पावर्स हैव बीन गिवन, दे हैव क्लियरली मेंशन दैट अगर ऑफिसर को ऐसा कुछ भी फील हो रहा है कि वायलेशन है सेक्शन 16 का या रूल 86B का वायलेशन है, इस तरह की कुछ भी बात है, सो दे कैन इमीडिएटली सस्पेंड द रजिस्ट्रेशन. दे नीड नॉट प्रोवाइड एनी अपॉर्चुनिटी ऑफ बींग हर्ड टू द असेसी. तो उनको रजिस्टर्ड पर्सन को कोई अपॉर्चुनिटी भी देने की जरूरत नहीं है, वो इमीडिएटली रजिस्ट्रेशन को सस्पेंड कर देंगे. और सस्पेंड होने के बाद उस रजिस्ट्रेशन के जो पर्सन है उसको REG 31 फॉर्म, GST REG 31 एक फर्निश करा जाएगा, उसको उसके ईमेल पे भेजा जाएगा कि भाई आपका ये उनके हिसाब से आपका ये डिफरेंस है और आपको जो पर्टिकुलर रजिस्ट्रेशन है वो कैंसिल कर रहे हैं और आप 30 डेज के अंदर रिप्लाई करें. सो बेसिकली पहले सस्पेंशन से पहले आपको अपॉर्चुनिटी दी जाती थी, बट नाउ डेज सस्पेंशन विल बी डन डायरेक्टली without giving any opportunity. और एक और important बात यह है कि registration shall be suspended even if there is a significant difference or anomalies. अगर department को इन दो data को compare करके लगता है that there are certain differences and anomalies, in that case also they can suspend your registration, which is कि आपकी GSTR 3B और आपके GSTR 1 के data में mismatch है. So these notices are very common. हम सब जानते हैं कि ऐसे notices आए दिन आते रहते हैं GST में कि आपकी 3B और आपकी 1 के अंदर जो data है इतना mismatch है, there is a difference of 1 crore rupees, 2 crore rupees. तो अब डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर्स हैं वो आपको ये नोटिस देंगे नहीं, वो उनको लग रहा है वहीं पे बैठे बैठे दे कैन इमीडिएटली सस्पेंड योर रजिस्ट्रेशन, या फिर उनको लग रहा है कि आपका जो सप्लायर है उसने जो GSTR 1 भरी है और आप जो GSTR 3B के अंदर इनपुट ले रहे हैं उसमें मिसमैच है, सिग्निफिकेंट डिफरेंट और अनोमली है, तो भी वो आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड कर सकते हैं. सो इम्पॉर्टेंट बात यह है कि सिग्निफिकेंट डिफरेंस और अनोमली जो वर्ड यूज करा है, इट इज़ नॉट क्लियर क्या है सिग्निफिकेंट डिफरेंस, क्या है नॉर्मली, ये किसी ने नहीं बताया, रूल के अंदर कहीं लिखा नहीं है, बट एवरीबडी इज सेइंग व्हाटएवर द व्यूज ऑफ द एक्सपर्ट्स आर दैट एनॉमली वर्ड को डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर्स है दे कैन मिसयूज इट एंड दे कैन टेक इट टू एनी एक्सटेंट. हाउएवर अभी आप रिसेंटली अगर CBIC का ट्विटर पोर्टल फॉलो करेंगे, सो देयर यू विल फाइंड दैट CBIC दे हैव टेकन द इनिशिएटिव एंड दे देमसेल्व्स हैव स्टार्टेड इशूइंग मिथ वर्सेस फैक्ट. उन्होंने एक नोट बनाना, मतलब एक फोटो पेस्ट, फोटो अपलोड करना स्टार्ट कर दिया अपने ट्विटर हैंडल पे, ये जो रूल्स हमने डाले हैं इनमें मिथ क्या है लोगों का और एक्चुअली में फैक्ट्स क्या है. सो मिथ लोगों का उसमें ये डाला कि साहब लोगों को लग रहा है कि हमारी 3B और 1 में थोड़ा सा भी डिफरेंस हो जाएगा ना तो क्लैरिकल एरर की वजह से या एनी रीजन की वजह से तो हमारा रजिस्ट्रेशन सस्पेंड हो जाएगा. तो उन्होंने लिखा है कि ऐसा नहीं होगा, वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, हम और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं उन सबको देखेंगे और उसके बाद अगर हमको लग रहा होगा कि भाई एक्चुअली में फ्रॉडुलेंट केस है तो ही हम रजिस्ट्रेशन सस्पेंड करेंगे. ऑफिसर्स हर केस में इस पावर को यूज नहीं करेंगे, बट यू नो दैट द थिंग्स विच आर पुट ऑन द ट्विटर हैंडल और एनीथिंग दे डोंट हैव एनी लीगल रिलेवेंस, दे कैन नॉट बी टेकन एज एविडेंस इन द कोर्ट ऑफ लॉ. बट जो पावर्स हैं दे आर डिराइव फ्रॉम द रूल्स एंड रूल्स हैव गिवन देम अ वाइड पावर्स. जो ऑफिसर्स हैं डिपार्टमेंट के उनके पास सस्पेंशन का और रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने की पावर्स जो है वो बहुत ही बढ़ गई हैं. दैट इज व्हाई आई एम अगेन पुशिंग हार्ड, अगेन सजेस्टिंग यू ऑल दैट प्लीज कीप अ प्रॉपर रिकंसिलेशन ऑफ योर 3B एंड GSTR 1 एंड GSTR 2B एंड GSTR 3B, जिससे आपका आउटपुट और इनपुट का रिकंसिलेशन एकदम परफेक्ट चले. एंड ट्राई टू फॉलो ऑल द रूल्स, वट एवर ITC यू आर टेकिंग, मेक श्योर दैट यू आर टेकिंग इन कॉन्सोनेंस विद सेक्शन 16, जितना अलाउड है उतना ही ले, जो भी प्रोविजन लिखे उनको फॉलो करते हुए ले, अदरवाइज your registration may be suspended and then again then cancelled also. और suspension से पहले आपको बताया भी नहीं जाएगा, आपको कोई सुनवाई का मौका नहीं दिया जाएगा. Now suppose आपका registration suspend हो जाता है, then what are the implications? So सबसे पहले
रजिस्ट्रेशन सस्पेंड होते हैं, यू विल बी बार्ड फ्रॉम रेजिंग एनी टैक्स इनवॉइस. आपका बिजनेस इमीडिएटली स्टैंड स्टिल हो जाएगा. यू विल नॉट बी अलाउड टू रेज एनी टैक्स इनवॉइस. आप टैक्स चार्ज ही नहीं कर सकते इससे. एक तरह से आपका जीएसटी नंबर इनएक्टिव हो गया, सस्पेंड हो गया. आपके जितने भी जीएसटी में आपकी रिफंड एप्लीकेशन कोई लगी हुई होगी, आपने एक्सपोर्ट कर रहे थे, आपकी कोई रिफंड एप्लीकेशन लगी हुई थी, या फिर आप कोई इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर में थे, आपकी रिफंड की एप्लीकेशन लगी हुई थी, सो ऑल योर रिफंड एप्लीकेशन विल बी पुट ऑन होल्ड इमीडिएट इफेक्ट से. तीसरी इंपॉर्टेंट बात, आपका रजिस्ट्रेशन अगर आप इन कंसर्न्स को उनको बता नहीं पाते, मतलब उनको आप सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे हैं कि भाई हमारा ये देखो एक्चुअली में ये बात हो गई थी, या हमारे क्लैरिकल एरर थी, या फिर ये एक्चुअल रीजन था जिसकी वजह से ये सब हमारे वायलेशन हो गया, अगर आप उनके कंसर्न्स नहीं उनके सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन वो कैंसिल भी कर सकते हैं. सो सस्पेंशन पहला स्टेप है, और अगर आप उनके कंसर्न्स को मतलब उनको सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे हैं, इन दैट केस दे कैन इवन कैंसिल योर रजिस्ट्रेशन. एंड फोर्थ इंपॉर्टेंट थिंग, योर ई बिल पोर्टल विल ऑल्सो बी ब्लॉक्ड इमीडिएटली. अभी ई इनवॉइस पोर्टल के बारे में कुछ नहीं बोला है, बट वी आर अज्यूमिंग दैट अगर आप टैक्स इनवॉइस ही नहीं रेज कर पाएंगे तो आपका ई इनवॉइस पोर्टल किसी काम का है ही नहीं. सो इन दैट वे यू विल बी बार्ड फ्रॉम डूइंग दी नॉर्मल बिजनेस, और आपका बिजनेस एक तरह से स्टैंड स्टिल हो जाएगा. और सॉल्यूशंस क्या है इसके, वो भी बताए हैं लॉ में, कि आपको ऑफिसर से जाके आप समझाइए उसको, उससे मिलिए कि भाई क्या रीजन है हमारे सस्पेंशन का, हमारे ये आपने क्यों सस्पेंड कराया उसको, मतलब हमारे ये सारे रीजन है, उसको रिटन सबमिशन दीजिए. इनफैक्ट फॉलोअप भी आप ही को करना पड़ेगा कि भाई हमारा जो सस्पेंशन हमने कर दिया है उसको आप खारिज कर दें. और इम्पॉर्टेंट बात, जब आपका सस्पेंशन वो खारिज कर देगा, इन दैट केस यू विल बी रिक्वायर्ड टू रेज रिवाइज इनवॉइसेस, क्योंकि ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ सस्पेंशन आप इनवॉइस रेज नहीं कर सकते थे टैक्स इनवॉइस, बट अब आपको उन सारे इनवॉइसेस को वापस से रिवाइज इनवॉइस रेज करना पड़ेगा, और उन पर जीएसटी चार्ज करना पड़ेगा, और रिटर्न भी फाइल करनी पड़ेगी ऑफ दैट पर्टिकुलर पीरियड. सो as the wide powers have been given to the officers, please just see, it is not advisable to comply, it is not advisable that you do not comply with the regulations and rules, especially when it comes to input tax credit. Aap input tax credit sambandhit jo bhi rules hain unko bahut hi properly follow kare, apna data reconciliations perfect rakhe, kyunki agar aapka registration kisi bhi karanvash bina sunwai ke suspend kar diya jayega, in that case your business will be put to a standstill, wo ekdam ek particular point of time ke liye bilkul hold ho jayega. And this is applicable to all the SSCs. ऐसा नहीं है कि बड़े SSCs के साथ ऐसा नहीं होगा, छोटे के साथ ऐसा नहीं होगा, but they are targeting that that they freeze the fraudulent business immediately. वो ये नहीं चाहते कि हम उसको सुनवाई का मौका दें फ्रॉड करने वाले को, फिर वो बताए इतने में कुछ और काम हो जाए. They are of the view that fraudulent practices should be immediately stopped using artificial intelligence, data mining and data sharing between departments, income tax, GST, उसके अनुसार. Now, validity of e-bill. जो फिफ्थ अमेंडमेंट हुआ है दैट इज एन ईवेबल वैलिडिटी. ईवेबल वैलिडिटी में नॉर्मल एक चेंज क्या है कि 1 जनवरी 2021 से 1 जनवरी 2021 से अभी तक ये था कि 100 किलोमीटर पे एक दिन की वैलिडिटी होती थी ईवेबल की, बट नाउ दैट टाइम लिमिट हैज बीन रिड्यूस्ड. अब ये आ रहा है कि हर 200 किलोमीटर के लिए आपको एक दिन मिलेगा, यानी कि अगर आपका डिस्टेंस एक जगह से दूसरी जगह का 200 किलोमीटर के अंदर अंदर है तो उस ईवेबल की वैलिडिटी एक दिन होगी. पहले ये था कि 100 किलोमीटर 100 किलोमीटर तक के अंदर अंदर एक दिन की वैलिडिटी होती थी, बट अब उस 100 किलोमीटर को बढ़ा के 200 किलोमीटर कर दिया गया. यानी कि पहले आप किसी ईवे बिल पे अगर 2 दिन की वैलिडिटी मानते थे, सपोज उसका डिस्टेंस अगर 175 किलोमीटर होता था तो हम उसकी वैलिडिटी 2 दिन आती थी, बट अब उसकी वैलिडिटी सिर्फ एक दिन रहेगी. तो आपको एक ही दिन के अंदर गुड्स एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना पड़ेगा इफ द डिस्टेंस इज 200 किलोमीटर. अगर 200 किलोमीटर से ऊपर है तो हर 200 किलोमीटर पे एक दिन और बढ़ता जाएगा. तो यानी कि शुरू के 200 किलोमीटर के लिए एक दिन, फिर जैसे जैसे 200 किलोमीटर 200 के मल्टीपल्स में चलेगा तो आपको एक एक दिन और एडिशनल मिलता जाएगा. और पहले ये नियम सिर्फ 100 किलोमीटर पर था. सो इन दैट सेंस वी कैन से दैट ईवेबल वैलिडिटी इमीडिएटली आधी हो गई. जो पहले ईवेबल हमारा 10 दिन के लिए वैलिड होता था, नाउ दैट ईवेबल इज वैलिड ओनली फॉर 5 डेज. सो ईवेबल वैलिडिटी हैज बीन अमेंडेड एंड इट हैज बीन मेड मोर स्ट्रिक्ट. अब आई डोंट नो हाउ दे आर प्रोजेक्टिंग, बट अभी जो सिचुएशन चल रहा है दिल्ली जयपुर बॉर्डर एंड ये पूरा किसान आंदोलन चल रहा है, आई डोंट नो हाउ दे आर गोइंग टू टेक इट, बिकॉज अभी 200 किलोमीटर उसको ट्रैवल करने में भी शायद हो सकता है किसी को एक दिन से ज्यादा लग जाए, बिकॉज ऑफ यू नो ऑल दीज थिंग्स. एंड यू नो दैट अप्लाइंग टू द कमिश्नर फॉर एक्सटेंशन ऑफ वैलिडिटी ऑफ ईवेबल इज अनदर टीडियस टास्क. वो इतना ईजी नहीं है. सो वो केस टू केस बेसिस में किसको रेडीली अवेलेबल होगा नहीं होगा वहाँ पे कोई जो आपकी ईवेबल वैलिडिटी को एक्सटेंड कर दे, बट या इन द गिवन सिनेरियोस with effect from 1st January, they have proposed this
that up to 2 kilometers and and for every 200 kilometers next एक एक दिन की वैलिडिटी आपकी बढ़ती रही। इसके अलावा इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपका जीएसटी रजिस्ट्रेशन सस्पेंड हो चुका है योर ईवेल पोर्टल विल बी इमीडिएटली ब्लॉक्ड। प्लस एक और चेंज किया है लॉ में दैट QRMP, अभी तक हम जानते थे दैट ऑल दोस पर्संस हु डू नॉट फाइल देयर जीएसटी रिटर्न फॉर 2 months, 2 महीने के जीएसटी रिटर्न आप फाइल नहीं करेंगे आपका ईवेल पोर्टल ब्लॉक हो जाता था। अब QRMP वालों के लिए उसको चेंज कर दिया गया है दैट QRMP जो है वो अपने 2 quarter के रिटर्न फाइल नहीं करेगा तो उसका ईवेल पोर्टल जो है वो ब्लॉक हो जाएगा। QRMP यानी कि 5 crore से नीचे वाले टैक्सपेयर्स जो QRMP स्कीम क्वार्टर रिटर्न मंथली पेमेंट की स्कीम ऑप्ट कर रहे हैं विद इफेक्ट फ्रॉम 1st of January 2021। सो दीज आर द चेंजेस इन ईवेल रूल्स। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस हैज ऑल्सो बीन चेंज्ड, सो लेट्स क्विकली गो इन टू दैट। नाउ रजिस्ट्रेशन जो ऑटोमेटेड जो होने वाला पार्ट था, So we were all aware of this that registration were linked, it was linked to the Aadhaar number. So Aadhaar based registration होने लग गया था and Aadhaar के अलावा एक non-Aadhaar based registration होता था। So Aadhaar based registration में there was no requirement on the part of officer to do the physical verification of unit before granting registration. अगर Aadhaar number से आप authentication कर रहे थे तो आपको ऑफिसर जो है आपके प्रमाइसिस करके फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं करता था बिफोर ग्रांटिंग रजिस्ट्रेशन, बट नाउ एंड नॉन आधार के लिए था कि उसको फिजिकल वेरिफिकेशन करना मैंडेटरी था एंड केस टू केस बेसिस में ही कुड हैव अवॉइडेड इट, ठीक है, उसके पास पावर्स थी। अब जो चेंजेस आए हैं वो थोड़े से और आधार में एडवांस्ड वर्जन आ गया है कि पहले से हम आधार नंबर देते थे, आधार नंबर के बेसिस पे देर वॉज लिंक विच वॉज शेयर्ड ऑन द मेल ऑफ द रजिस्टर्ड पर्सन एंड दैट लिंक पे क्लिक करके आधार नंबर को ऑथेंटिकेट करना होता था OTP बेसिस पे, बट नाउ बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन होगा। बायोमेट्रिक बेस्ड यानी कि आपके जो आधार कार्ड के अंदर अपने जो फिंगर्स के मार्क्स होते हैं, आपकी जो आईज रेटिना स्कैन होता है, उन सब के बेसिस पे आपका आधार नंबर का ऑथेंटिकेशन करा जाएगा, SSC का ऑथेंटिकेशन करा जाएगा और फिर रजिस्ट्रेशन की एप्लीकेशन सबमिट होगी। आधार बेस्ड रजिस्ट्रेशन में अभी भी वही है कि आपका ऑफिस का फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं करा जाएगा, फोटोग्राफ भी जो है वो हाथों हाथ ली जाएगी। अभी तक ये था कि फोटोग्राफ शायद आप अपनी कोई भी पुरानी फोटो अपलोड कर सकते थे या कोई भी रेडी फोटो अपलोड कर सकते थे, बट इफ यू आर गोइंग फॉर आधार बेस्ड रजिस्ट्रेशन, आधार नंबर को दे रहे हैं आप रजिस्ट्रेशन के समय, तो आपकी फोटो भी इमिडिएटली ली जाएगी जो लाइव फोटो है हाथों हाथ। और इम्पॉर्टेंट थिंग ये है कि वॉट एवर डॉक्यूमेंट्स यू आर सबमिटिंग फॉर रजिस्ट्रेशन, सपोज फॉर रेंट वी आर सबमिटिंग रेंट डीड, अगर रेंटेड प्रमाइसेस है तो ओन्ड प्रमाइसेस के लिए वी आर सबमिटिंग ओन्ड प्रॉपर्टी की ओनरशिप डॉक्यूमेंट्स। सिमिलरली कंपनी इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट अपलोड होता था, बैंक अकाउंट के लिए बैंक का चेक नंबर अपलोड होता था। अब ऑल दोज ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैव टू बी वेरीफाइड एट अ फैसिलिटेशन सेंटर। सो ये फैसिलिटेशन सेंटर क्या होगा अभी नोटिफाइड नहीं है, बट ये ऐसी बात है कि आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद एक फैसिलिटेशन सेंटर जो भी जहाँ भी होगा वहाँ जाना पड़ेगा और उन डॉक्यूमेंट्स को ओरिजिनल से वेरीफाई करवाना पड़ेगा कि देखो मैंने जो अपलोड करे हैं ये ओरिजिनल वही हैं, ये मैच हो रहे हैं एंड आप इस रजिस्ट्रेशन को ग्रांट करें। In that scenario only your registration will be granted. So Aadhaar based registration के अंदर भी आपको अपने जो original documents हैं, जो आपने upload करा registration application में, कोई से भी documents, address proof, ID proof, whatever, bank account proof, उन सबको original documents को verify कराना पड़ेगा facilitation center पे। So अभी तक जो registration से एक तरह से automated था पूरा, उसमें manual intervention आ गया है that you have to go and visit the facilitation center to get your documents verified. Aadhaar based registration के अंदर जो registration है, वो आपको 7 days में मिल जाएगा। पहले इसकी टाइम लिमिट 3 दिन ही थी, अब उसको बढ़ा के ऑफिसर्स को और टाइम दे दिया गया कि आप 3 की जगह 7 दिन ले सकते हैं इसके अंदर। अब नॉन आधार बेस्ड रजिस्ट्रेशन है उसके अंदर भी चेंज है। सो नॉन आधार बेस्ड रजिस्ट्रेशन जिनके पास आधार नंबर नहीं है वो जब रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेंगे तो उनका लिए क्या रहेगा कि उन्हें भी बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि उनको अपने मतलब बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन से मेरा मतलब है उनके जो रेटिना स्कैन है, थंब इंप्रेशन है या जैसे जो फिंगर्स के प्रिंट होते हैं, वो सब उन्हें भी देने पड़ेंगे, बट उनका प्रोसेस थोड़ा सा डिफरेंट होगा। सो नॉन आधार वालों को भी अपनी बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। फिजिकल वेरिफिकेशन उनके केस में मैंडेटरी है, विदाउट फिजिकल वेरिफिकेशन ऑफिसर विल नॉट ग्रांट देम रजिस्ट्रेशन। फोटोग्राफ वहीं की वहीं ली जाएगी और इस केस में भी वॉट एवर KYC डॉक्यूमेंट्स यू आर अपलोडिंग, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स यू आर सबमिटिंग, कॉपी ऑफ डॉक्यूमेंट्स यू आर सबमिटिंग ऑन रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन, यू हैव टू get them verified at the facilitation center. So, चाहे आप आधार based registration करो या नॉन आधार based registration करो, दोनों ही scenario में आपको अपने जो original documents हैं जो आपने upload करा registration application में, उन्हें
एक फैसिलिटेशन सेंटर पे जाके चेक करवाना पड़ेगा कि भाई ये पेपर सारे ओरिजिनल हैं, यही सारे पेपर मैंने अपलोड करे हैं, और दोनों ही केसेस में बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन जाएगी. बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन इज वेरी यू नो दे हैव इट्स अ बिग डेटाबेस जिसके बेसिस पे वो काफी चीजें ट्रैक कर सकते हैं. और नॉन आधार बेस्ड रजिस्ट्रेशन में टाइम लिमिट जो है वो 30 डेज कर दी गई है. अगर आधार नंबर है तो 7 दिन है, आधार नंबर नहीं है तो 30 दिन में रजिस्ट्रेशन मिलेगा, और वो भी पूरी एप्लीकेशन सबमिट होने के बाद 30 दिन तब से काउंट होंगे. तो टाइम लिमिट बहुत बढ़ गई है रजिस्ट्रेशन ग्रांट करने की, और ऑफिसर्स को सफिशियंट टाइम दिया गया है. दे वॉन्ट टू मेक श्योर, डिपार्टमेंट वॉन्ट टू मेक श्योर दैट नोबडी इज ग्रांटेड फेक रजिस्ट्रेशन. फर्जी रजिस्ट्रेशन लोग ना लें और उन रजिस्ट्रेशन के बेसिस पे फेक इनवॉइसिंग ना करें. सो रजिस्ट्रेशन के स्टेप पे इतने सारे चेक्स लगा दिए ताकि आगे का काम गड़बड़ हो ही नहीं. इसके अलावा ये कैटेगरी जो है वो थी आधार बेस्ड और नॉन आधार बेस्ड. तीसरी एक और कैटेगरी है कि जहां पे ऑफिसर को लग रहा है कि मेरे को फिजिकल वेरिफिकेशन करना जरूरी है, तो भी वो सेम प्रोसेस है कि वो कर सकता है, बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन ले सकता है सारी, KYC डॉक्यूमेंट्स और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई कराना पड़ेगा आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को, और उस सिचुएशन में भी डॉक्यूमेंट और रजिस्ट्रेशन जो है वो 30 दिन के अंदर मिलेगा, जहां पे ऑफिसर को लग रहा है कि मैं फिजिकल वेरिफिकेशन करूँ तो. सो दीज वर द चेंजेस विच वर इंट्रोड्यूस इन GST लॉ, GST रूल्स पर से. अब इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन और इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं 1 जनवरी 2020 से, विच आर नॉट येट डिस्कस वेरी मच ऑन सोशल मीडिया. आपके व्हाट्सएप वगैरह पे अभी इनके बारे में ज्यादा जिक्र नहीं आया होगा, सो आई थॉट कि अपन इनको क्विकली टच कर लें जो भी इनमें इंपॉर्टेंट चेंजेस है. सो वन ऑफ द इंपॉर्टेंट चेंज विद इफेक्ट फ्रॉम 1 जनवरी 2000, इट्स मिस्टेकनली मेंशनड एज 2020, इट्स 2021. प्लीज ये जो अदर इंपॉर्टेंट प्रोविजन फ्रॉम 1 जनवरी 2020 लिखा हुआ है, ये गलत लिखा हुआ है, इट इज 2021. सो अब जो 1 जनवरी 2021 आ रहा है अपना नया साल, तब से और भी चेंजेस आ गए हैं. कंपोजिशन स्कीम में पहला चेंज आया है दैट कंपोजिशन स्कीम होल्डर्स को अब एग्जेम्प्ट सप्लाई, एग्जेम्प्ट सर्विस का सप्लाई करना बिल्कुल भी अलाउड नहीं होगा. इसी तरह से वो कोई भी इंटर स्टेट सप्लाई ऑफ सर्विसेज नहीं कर सकते हैं, और ना ही कोई वो सर्विस सप्लाई कर सकते हैं जो ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू करनी होती है उनको, जो मतलब जैसे अमेजोन के थ्रू, फ्लिपकार्ट के थ्रू कोई भी सर्विस वो नहीं दे सकते हैं, क्योंकि ऐसे जो ई कॉमर्स ऑपरेटर उन्हें TCS के प्रोविजन को फॉलो करना पड़ता है, GST वाला TCS, ना कि इनकम टैक्स वाला TCS. सो कॉम्पोजिशन स्कीम वालों के लिए कुछ लॉ में थोड़ी प्रॉब्लम, मतलब कुछ कॉन्ट्रडिक्शंस थे, उन कॉन्ट्रडिक्शंस को ठीक करने के हिसाब से कॉम्पोजिशन स्कीम वालों के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगाई गई है कि वो एग्जेम्प्ट सर्विसेज नहीं दे सकते हैं, और ना ही वो इंटर स्टेट सप्लाई ऑफ सर्विस कर सकते हैं, और ना ही वो ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू बिजनेस सर्विस दे सकते हैं. और एग्जेम्प्ट सर्विस में जो सर्विस लोन देने की है, जैसे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं दे आर ओनली गिविंग मनी ऑन लोन एंड दे आर कलेक्टिंग इंटरेस्ट, ब्याज पे पैसे लेने का काम करते हैं, सो दिस इज ऑल्सो सर्विस एज पर GST लॉ. सो वो ऐसी सर्विस अगर दे रहे हैं और फिर वो कंपोजिशन में रजिस्टर्ड हैं दूसरे बिजनेस के लिए तो चलेगा. सो एक्सेप्शन के तौर पे सिर्फ एक सर्विस का उसको एग्जेम्पशन दिया गया है, दैट एक्सटेंडिंग लोन्स डिपॉजिट्स और एडवांस, जहां पे उनको पैसा ब्याज पे चलाने वाला काम है और बदले में ब्याज मिलता है, इन दैट केस दे कैन डू दैट बिजनेस एंड दे कैन स्टिल बी रजिस्टर्ड अंडर कंपोजिशन स्कीम फॉर अदर बिजनेस. सेकेंड इंपॉर्टेंट चेंज है वो ITC के ऊपर है, सेक्शन 16(4) में. अभी तक हम सब ये जानते हैं कि अप्रैल टू मार्च के जो भी इनवॉइस या डेबिट नोट हैं उसके इनपुट टैक्स क्रेडिट हम ले सकते हैं टिल सितंबर या एनुअल रिटर्न फाइलिंग विच एवर इज अर्लियर. सो अभी तक जो लास्ट 2 ईयर्स का ट्रेंड है GST में, दैट वॉज सेप्टेम्बर ओनली, कि अप्रैल टू मार्च तक की इनपुट आपको लेनी है बैलेंस, इफ एनीथिंग इज लेफ्ट आउट यू कैन टेक इट अप टू सेप्टेम्बर ऑफ नेक्स्ट ईयर. बट दिस प्रोविजन हैड कन्फ्यूजन, इसमें यह था कि अगर मान लीजिए इनवॉइस रेज हुआ पिछले साल यानी कि अप्रैल टू मार्च में, उसका डेबिट नोट जो है इनवॉइस से लिंक्ड एक डेबिट नोट है, सो डेबिट नोट वॉज लिंक्ड टू इनवॉइस, क्योंकि पहले कोई सेल्स का बिल था और फिर ये पता चला कि इससे तो इंस्पेक्शन चार्जेस लेना भूल गए, तो सप्लायर ने उसका डेबिट नोट रेस कर दिया. अब अगर वो डेबिट नोट रेस कराया है, तो वो डेबिट नोट अगर रेस कराया है सपोज अप्रैल टू मार्च के बीच में, तब तो ठीक है, तब उस केस में जो ITC लेने का टाइम था वो सेप्टेम्बर ही था. बट और वहां पे ये देखा जाता था कि इनवॉइस कब ओरिजिनल रेस किया गया. सपोज कि सिचुएशन है कि अप्रैल टू मार्च में तो मैंने इनवॉइस रेस करा, और नेक्स्ट ईयर के मई में मुझे पता चला कि यार डेबिट नोट रेस करके इससे मुझे इंस्पेक्शन चार्जेस और लेने या और कोई चार्जेस लेना भूल गया था वो लेना, तो डेबिट नोट रेस करता हूँ, तो उस पर्टिकुलर डेबिट नोट के ऊपर जो ITC है वो सामने वाला पर्सन नहीं ले सकता था. क्यों नहीं ले सकता था? क्योंकि पहले लिखा हुआ था कि डेबिट नोट जिस इनवॉइस से लिंक किया हुआ है उस ओरिजिनल इनवॉइस को देखना पड़ेगा, कि अगर वो इनवॉइस अप्रैल टू मार्च के बीच में अगर रेज हुआ है
तो ही उसके संबंधित जो ITC है वो सामने वाला नेक्स्ट ईयर के सितंबर तक ले सकता था। बट अब उन्होंने कर दिया है कि डेबिट नोट को इंडिपेंडेंट डॉक्यूमेंट बना दिया और टाइम लिमिट जो है वो इनवॉइस डेबिट नोट जिस इनवॉइस लिंक है उसको हटा के अब सिंपली कर दिया कि भाई डेबिट नोट की खुद की तारीख देखी जाएगी। सो डेबिट नोट अगर अप्रैल से मार्च के बीच में रेज हुआ है चाहे वो उसका ओरिजिनल इनवॉइस कभी का भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप उसके ITC अगले साल सितंबर तक ले सकते हैं या एनुअल रिटर्न फाइल करने से जो भी पहले होता है इवेंट, दोनों ही सिचुएशन में आप उसके ITC ले सकते हैं। सो डेबिट नोट के अंदर जो इनवॉइस लिंकिंग वाली प्रॉब्लम थी उसको हटा दिया गया। और एक इम्पॉर्टेंट प्रोविजन जो पेनल्टी प्रोविजंस हैं उसके अंदर आया है। सो पेनल्टी अभी तक हम जानते हैं कि GST लॉ में बहुत सारे फेक प्रॉब्लम्स चल रही थी, फेक इनवॉइस, फेक इनपुट टैक्स रिलेटेड, डिपार्टमेंट को बहुत करोड़ों रुपए का घपला हो रहा था, करोड़ों रुपए का डिपार्टमेंट को टैक्स का लॉस हुआ है। एंड ऑन ऑल दोज केसेस देर वर आउट ऑफ ऑल दोज केसेस देर वर मेनी केसेस इन विच देर वॉज नो डिफॉल्ट ऑन द पार्ट ऑफ रजिस्टर्ड पर्सन। सपोज इफ आई से फॉर एन एग्जाम्पल दैट मैंने इनपुट टैक्स क्रेडिट ली, नाउ इनपुट टैक्स क्रेडिट विच आई टुक आई हैड इनवॉइस ऑल्सो, मेरे पास इनवॉइस था, मेरे पास वो गुड सर्विसेज एक्चुअली में रिसीव हुई थी और मेरे पास उसका ईवी बिल भी है और सामने वाले पर्सन ने GST 2A भी फाइल कर रखी है, तब भी डिपार्टमेंट आपको आके आजकल ये कहने लग गया था कि यार आप इसकी इनपुट रिवर्स करो, बिकॉज इवन इफ यू हैव डन एवरीथिंग करेक्ट, आपने इनपुट टैक्स क्रेडिट लेने की सारी कंडीशन को पूरा करा है, बट स्टिल एज योर सप्लायर इज अ फ्रॉड पर्सन, सो इन दैट केस आपको भी इसकी इनपुट रिवर्स करनी पड़ेगी। सो इन ट्रांजेक्शन को जब एनालाइज किया गया तो ये पाया गया कि भाई ये ट्रांजेक्शन हो कैसे रहते हैं, क्योंकि सप्लायर तो एक्चुअली में था ही नहीं और रेसिपियंट जो है उसके पास सब कुछ है, इनवॉइस भी है, माल भी आया है, GST 2A के अंदर डेटा भी आ गया, तो फिर गलती किसकी है। सो इन दोज केसेस इट वॉज फाउंड कि भाई कोई बीच का आदमी इन्वॉल्व है। सो बीच का जो आदमी है उसके ऊपर अभी तक GST में कोई ऐसे पेनल्टी प्रोविजन नहीं थे। अब GST लॉ में प्रोविजन को अमेंड कर दिया गया है और चार तरह के ऑफेंस बताए गए हैं जिसमें जो बीच वाला आदमी है जिसको अपन कई केसेस में जो मंडी का बिजनेस होता है उसमें उसको दलाल कहते हैं, या जैसे कोई ग्रेनाइट का बिजनेस है उसको ब्रोकर कहते हैं कि भाई ब्रोकर ने वो बिल दिलवाए थे हमें तो पता ही नहीं था, हम तो पार्टी से आज तक मिले नहीं, ब्रोकर ने हमको बिल दिलवाया था, हमारे पास 2A भी आ गई थी, इनवॉइस भी आ गया था, गुड्स भी आ गए थे, बट हम जानते नहीं सप्लायर कौन है और पता चलता है कि बाद में वो सप्लायर फ्रॉड निकलता है। तो ये सब जिस आदमी के कहने पे ट्रांजेक्शन हो रहे थे या फिर जिस आदमी ने इसको अल्टीमेटली बेनिफिट लिया, यानी कि आपने उसकी इनपुट टैक्स क्रेडिट ली, सो यू रिटेन द बेनिफिट ऑफ फॉलोइंग ऑफ दैट पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन। सो इन चार ट्रांजेक्शन में अगर वो फॉल कर रहा है, इन चार ट्रांजेक्शन के लिए ऐसा हुआ है, तो उस बीच वाले आदमी को भी अब पेनल्टी लगेगी टैक्स जितना चोरी हुआ है उसके बराबर या जितनी गलत इनपुट टैक्स क्रेडिट ली उसके बराबर ही। सो मिडल मैन हैज बीन मेड लायबल फॉर पेमेंट ऑफ पेनल्टी। सो कौन कौन सी चार चीजें हो सकती है, सबसे पहले किस गुड्स सप्लाई तो हुए, सर्विसेज भी सप्लाई हुई बट उसका बिल ही नहीं है, बिना बिल की हो गई, या बिना जो या जो बिल है वो इनकरेक्ट है, फॉल्स है, गलत बिल है, बिल सही नहीं है, या दूसरा पाया गया कि साहब बिल ही बिल इशू हो रहे हैं बट कोई माल तो सप्लाई हुआ ही नहीं है, या तीसरा है कि इनपुट टैक्स क्रेडिट आपने यूज कर ली या ले ली, इंपॉर्टेंट वर्ड इज टेक्स और यूटिलाइज, सो इवन इफ यू आर अवेलिंग ITC देन ऑल्सो देयर इज अ प्रॉब्लम। आप इनपुट टैक्स क्रेडिट अभी बोले कि मैंने तो लेजर में ले रखी है उसको यूटिलाइज नहीं किया उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सो आपने ले भी ली या फिर उसको यूटिलाइज भी कर ली तो भी, और जो गुड्स हैं वो एक्चुअली में आए नहीं है आपके पास तो भी, या फिर जो इनपुट ये जो ISDs होते हैं इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर वो गलत तरह से इनपुट टैक्स क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो अगर इन चारों में से कोई भी ऑफेंस हो रहा है तो जो भी पर्सन जिसका इस ट्रांजेक्शन को अल्टीमेटली बेनिफिट मिला है या जिसके कहने पर ट्रांजेक्शन हुए हैं जो बीच वाला पर्सन है उसके ऊपर भी पेनल्टी अब लगेगी विच इज इक्वल टू टैक्स एवेडेड या फिर जो ITC उसने अवेल करी गलत वो उसके बराबर की पेनल्टी लगेगी, और इनफैक्ट प्रोसिक्यूशन भी उसके ऊपर लॉन्च हो सकता है। आप सब जानते होंगे कि 5 करोड़ से ऊपर का टैक्स का जैसे ही प्रॉब्लम होता है GST में, कुछ भी 5 करोड़ से ऊपर का टैक्स इन्वॉल्व है फ्रॉड में या पेबल है GST 5 करोड़ से ऊपर, सो इस सिचुएशन में डिपार्टमेंट आपके ऊपर प्रोसिक्यूशन लॉन्च कर सकता है, नॉन बिलेबल ऑफेंस है। सो अभी तक डिपार्टमेंट सिर्फ रजिस्टर्ड पर्सन को पकड़ता था, रजिस्टर्ड पर्सन कहता था कि यार मैंने तो कुछ किया ही नहीं, मैंने सब तरह से सही हूँ, तो पता चलता था कि किसके कहने पे आपने ये सब किया या किस या अल्टीमेटली इसमें है कौन, मतलब भाई पर्सन कौन इन्वॉल्व है। तो एट टाइम्स ऐसा होता था दैट देयर वाज अ थर्ड पर्सन जिसके कहने पे ये सब ट्रांजेक्शन होते थे और वो थर्ड पर्सन अपना कमीशन खाता था शायद, सो वो फेक इन्वॉइस अरेंज करता था या हर तरह का ट्रांजेक्शन आपके लिए अरेंज करता था।
तो अब उनको भी पूरी तरह से पाबंद कर दिया गया दैट दे विल ऑल्सो बी लाइबल टू पेनल्टी एज वेल एज प्रोसिक्यूशन. और जिन्होंने इन ट्रांजेक्शन का फायदा उठाया है, जिन्होंने अल्टीमेटली ITC ले ली गलत, वो भी पूरी तरह से लाइबल है पेनल्टी या प्रोसिक्यूशन के लिए. सो विद दिस आई वुड जस्ट लाइक टू एंड दिस पर्टिकुलर सेशन, जिसमें अपन ने थॉरली वी हैव डिस्कस्ड दैट वॉट आर द प्रोविजन्स विच हैव बीन मेड विच हैव बीन इंट्रोड्यूस अंडर द GST रूल्स अमेंडमेंट्स टू रिस्ट्रिक्ट द ITC, टू रिस्ट्रिक्ट द अवेलमेंट ऑफ ITC. आप ITC का यूज कैसे कर सकते हैं उसमें भी रिस्ट्रिक्शन है. रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन के जो प्रोविजन है दे हैव बीन मेड मोर यू नो दे हैव बीन मेड हार्श. डिपार्टमेंट ऑफिसर्स हैव बीन गिवन वाइड पावर. एंड जो कुछ प्रोविजन्स पेनल्टी प्रोविजन्स GST लॉ में इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, ऑल दीज थिंग्स आर डन इन ऑर्डर टू इंश्योर इन ऑर्डर टू कर्ब द फ्रॉडुलेंट प्रैक्टिसेस जो मार्केट में चल रही है GST को लेकर के. आप सब सुनते भी होंगे कि GST में जो फ्रॉड निकलता है वो इतना बड़ा निकलता है कि एक साथ 250 करोड़, 200 करोड़, 500 करोड़, 2000 करोड़, तो पूरा चेन सिस्टम निकलता है. सो डिपार्टमेंट इज ट्राइंग हार्ड दैट यूजिंग द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड जो टेक्नोलॉजी है उसका यूज करते समय जो डेटा शेयरिंग है बिटवीन डिपार्टमेंट्स, इनकम टैक्स, GST, कंपनीज एक्ट, ये सब बढ़ने वाली है, तो इन सब का यूज करते हुए दे आर ट्राइंग दैट दीज प्रैक्टिसेस आर स्टॉप्ड एंड जो GST की एक्चुअल थीम थी उस पर GST जा सके. सो बेसिकली जिन लोगों ने ऐसा काम किया है दे मे बी फ्यू, बट यू नो जो उन कम लोग होते हैं उन्हीं की वजह से अल्टीमेटली रेस्ट ऑफ द पर्सन हैव टू सफर. सो दिस इज द थिंग एंड द प्रोविजन हैव बीन मेड एप्लीकेबल फॉर ऑल द टैक्स पेयर्स. So with this, I would just like to end my session, and I would like to request Tejas ji if you can put up the question answers and if any received. So there were a few questions. I would like to share my screen. Yeah. One second. Is my screen visible? Yes, this is it. So there were, the first question was asked before you explained the actual rule. Okay. So you can ignore that. Okay. Now there are next question. How credit of tax paid on RCM will be claimed now? Will it be showing in GSTR 2B? So ऐसा नहीं है, जो GSTR 2B है उसके अंदर reverse charge पे जो आप GST pay करते हैं उसकी input उसका कोई detail नहीं आता है. GSTR 2B सिर्फ जो आपने सप्लायर ने इन्फॉर्मेशन फर्निश करी है या इम्पोर्ट आपने करा है तो जो आइस गेट्स इन्फॉर्मेशन आई है डिपार्टमेंट के पास उसके बेसिस पे GST 2B बनता है. सो वट एवर टैक्स यू आर पेइंग अंडर रिवर्स चार्ज एंड टेकिंग ITC दैट विल नॉट अपियर इन GST 2A. वो 2B या 2A में दोनों में ही वो नहीं आएगा. वट विल हैपन इफ बुक्स हैव लेस ITC? दिस क्वेश्चन इज विद रिगार्ड टू विच पर्टिकुलर प्रोविजन. इसको अपन पार्क कर लेते हैं. लेट्स पार्क दिस क्वेश्चन. थर्ड क्वेश्चन इज व्हाट इन केस ऑफ एक्सपोर्ट्स मेड विदाउट LUT वेदर दिस रूल विल एप्लीकेबल फॉर काउंटिंग. सो आई थिंक ये क्वेश्चन शिवरतन जी ने पूछा है विद रिगार्ड टू रूल व्हाट इन केस ऑफ एक्सपोर्ट्स मेड विदाउट LUT. अच्छा राइट. सो ओके. सो आई मीन ही वॉन्ट्स टू आस्क कि जो 50 लाख का लिमिट काउंट करना है हमको उसमें 86B रूल के लिए उस 50 लाख के लिमिट के अंदर जीरो रेटेड सप्लाई के अंदर क्या क्या चीजें आएंगी. सो जीरो रेटेड सप्लाई इंक्लूड्स बोथ, चाहे आपने LUT में सप्लाई करा हो चाहे IGST पेड एक्सपोर्ट्स करे हो, बोथ आर टर्म्ड एज जीरो रेटेड ओनली. सो आपको अपना एक्सपोर्ट का टर्नओवर चाहे आपने LUT में करा हो चाहे बिना LUT में करा है पूरा एक्सक्लूड करना है, पूरा हटाना है और फिर 50 लाख के लिमिट को काउंट करना है. TDS को कैश लेजर में कैसे शिफ्ट करते हैं? तो सर TDS का जो आपका स्टेटमेंट होता है वो बेसिकली आपके पोर्टल पे ऐसे दिखता है TDS TCS क्रेडिट रिसीव्ड. अगर आप रिटर्न्स के सेक्शन में जाएंगे तो देयर यू विल फाइंड ऑप्शन TDS एंड TCS क्रेडिट रिसीव्ड. उस पर क्लिक करके आपको किसी भी पर्टिकुलर मंथ का अपना TDS का रिटर्न दिखेगा वहाँ पे, तो आपको वहाँ पे एंट्रीज देंगे. सो अनटिल एंड अनलेस आप उसको एक्सेप्ट करेंगे वो आपके कैश लेजर में पैसा शिफ्ट नहीं होगा. सो आपको उन एंट्रीज को जाके जो भी आपके आपके नाम पे जो भी एंट्रीज आ रही है वहाँ पे सारी आप ही के नाम पे होंगी, बट आपको बस ये देखना है कि एंट्रीज आपके नाम पे जो आ रही है वो सही है नहीं है, और फिर उनको एक एक एंट्री को मंथ वाइज आपने ओपन किया तो एक एक एंट्री को टिक करके एक्सेप्ट करना है. जैसे ही आप एक्सेप्ट करेंगे जो TDS कटा है आपका वो सीधा कैश लेजर में शिफ्ट हो जाएगा. सर 1% ऑफ टैक्स टू बी पेड इन कैश हाउ विल बी कैलकुलेटेड फॉर IGST CGST SGST सेपरेटली? यस. सो दिस हैज टू बी कैलकुलेटेड फॉर ऑल द 3 सेपरेटली. राइट नाउ यही क्लैरिटी आ रही है
कि जो 1% कैश पे 1% टैक्स कैश में पे करना है वो एक ऑप्शन ये हो सकता है कि हमने जो आउटपुट टैक्स पे करना है वो अलग अलग हेड में पे करना है, डेफिनेटली ऐसा ही होता है, और फिर आपको जो इनपुट मिलती है वो सेपरेट सेपरेट मिलती है, और जो फाइनल पेमेंट होगा वो चालान क्रिएट होता है कि भाई आपको नेट पेमेंट इतना करना है। सो वो जो अंडरस्टैंडिंग है वो ये कि जो 1% कैश में आपको टैक्स पे करना है वो तीनों का जोड़ के होगा, जो फाइनल चालान बनेगा। सो टोटल आउटपुट टैक्स माइनस टोटल इनपुट जो आपको अलाउड है, उसके बाद जो बच रहा होगा वो कम से कम आउटपुट टैक्स का 1% आपके कैश में होना चाहिए। सो आपको सेपरेट सेपरेट IGST पे, CGST पे, SGST पे सेपरेट कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये प्रोविजन इस तरह से बनाया गया है कि आपको 99% ITC यूज करना अलाउड है। सो ITC इंक्लूड्स ऑल टोटल, कि भाई IGST, CGST, SGST। अब जो उसका रूल है, पैटर्न है, जिस तरह से आप यूटिलाइज करोगे उसी तरह से यूटिलाइज करने के बाद आपका जो नेट पेमेंट है वो 1% कैश में होना चाहिए। नितेश गुप्ता जी कह रहे हैं, क्लेम्ड इन मार्च 2019, रिफंडेड इन जून 2019, प्लीज लेट अस नो। यस, सो ही मींस टू से जो प्रोविजन था कि भाई अगर आपने पिछले साल रिफंड क्लेम करा है 1,00,000 रुपए का या उससे ज्यादा का, 1,00,000 रुपए से ज्यादा का, नॉट 1,00,000 रुपए ऑल्सो, 1,00,000 रुपए से ज्यादा का अगर आपने रिफंड क्लेम करा है जीरो रेटेड में या फिर इन्वर्टेड ड्यूटी में, जीरो रेटेड में भी LUT बॉन्ड वाले में एंड इन्वर्टेड ड्यूटी में, तो आपके ऊपर रूल 86 भी नहीं लगेगा। सो ये कह रहे हैं कि क्लेम इन्होंने मार्च में करा और उसका रिफंड मिला जून में। सो एज फार एज द रूल इज कंसर्न नितेश जी, द वर्ड हैज बीन यूज्ड इज क्लेम्ड, सो दे आर नॉट सेइंग दैट इट हैज बीन सैंक्शनड और इट इज डिसबर्स्ड। सो वी अंडरस्टैंड टिल नाउ अंडरस्टैंडिंग इज दैट कि आपका जो रिफंड है वो आपने क्लेम करा हुआ होना चाहिए, यानी कि रिफंड एप्लीकेशन फाइल्ड होनी चाहिए। एंड इनफैक्ट नाउ डेज रिफंड का जो प्रोसेस है वो बहुत शॉर्ट कर दिया है, 15-20 डेज का प्रोसेस हो गया रिफंड आने का, अंटिल अनलेस यू हैव सम डेफिशिएंसी। सो इन दैट केस इट इज अज्यूम्ड दैट दे आर सेइंग दैट यू हैव क्लेम्ड द रिफंड, नॉट फाइल्ड। सो क्लेम से चलेगा, नॉट फाइल से चलेगा। शिवरतन जी को म्यूट कर देना आप, है ना। नेक्स्ट तेजस जी, एक पहले क्वेश्चन कर ले मैं एक। सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम के कोडंडन जी, व्हाट इज द टाइम लिमिट फॉर अवेलिंग द क्रेडिट ऑफ सप्लीमेंटरी इनवॉइस डेबिट नोट फॉर प्राइस चेंज पर्टेन्स टू प्रीवियस ईयर इनवॉइस रिसीव्ड फ्रॉम कस्टमर नाउ। सो कोडंडन जी, रूल हैज बीन अमेंडेड नाउ, द सेक्शन 64 व्हिच हैज बीन अमेंडेड, इट सेज दैट इफ यू हैव अ डेबिट नोट फॉर एनी काइंड ऑफ थिंग व्हिच यू हैव रिसीव्ड नाउ बट इफ इट पर्टेन्स टू प्रीवियस ईयर, सो सपोज द केस इज कि आपको अप्रैल, द केस इज दैट इफ द इनवॉइस और द डेबिट नोट was raised between April to March 2020 and you it pertains to previous year, so and it has been received from customer now, so receive abhi hua aapko, but the time limit for taking ITC of that particular invoice or debit note is expired in September only. So time limit of 6 months additionally has been given in order to see that in order to check that debit note, because they are practically assuming that you receive the debit note. When the debit note is raised by customer, you receive the debit note within few days or within few months. So they're not assuming that you are going to receive that debit note after so long. So probably debit note, the date of debit note is important, but because that will make sure that the debit note is pertaining to which financial year. And after that, in next 6 months, you can take ITC pertaining to that debit note, which has been raised by the supplier. So this is how it is going to work. How to take ITC in case of goods in transit on month end. Okay, so goods in transit, if the goods are in transit at the end of month, we are not required to take the ITC of that particular goods. The law is very clear that you can take ITC only when goods are received. So jab tak aapko goods receive nahi honge tab tak aapko uski ITC ke liye eligible hai hi nahi. So jis din aapko goods receive hua, aapke books mein goods ki entry hui hai, us mahine mein hi aap uski ITC le sakte hain. Maybe the case is that supplier has raised the invoice in the previous month, but you cannot take the ITC because ITC की eligibility conditions में clear है, जिस month आपको goods receive होंगे उसी महीने आप उसकी input tax credit ले सकते हैं। For rule 86B, whether exports sell without LUT and underpayment of tax also considered, we have already discussed this. Naresh Sharma ji says, sir, biometric Aadhaar verification, where it will be done for new registration? So Naresh ji, what I understand is that they are going to set up facilitation center. Facilitation centers will be notified by the commissioners. जो कमिश्नर है राजस्थान के वो बताएंगे कि भाई कहाँ ये फैसिलिटेशन सेंटर होगा, और हमारी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये बायोमेट्रिक आधार वेरिफिकेशन वहीं पे होगा। ऑल्टरनेटिवली नाउ डेज इफ़ यू सी, जैसे हम मोबाइल का कनेक्शन लेते हैं
तो मोबाइल कनेक्शन में भी एक वो छोटा सा डोंगल अटैचमेंट टाइप आता है और उसके ऊपर उस पर थंब इंप्रेशन रख के वो वेरिफिकेशन हो जाता है, आपका आधार नंबर ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाता है. सो मे बी दैट काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी इज गोइंग टू बी रिलीज सून, कि आप अपने जहाँ भी हैं वहाँ पे अपने उस पर्टिकुलर डोंगल को अटैच करें और उस पर अपना आधार नंबर, अपना जो थंब इंप्रेशन स्कैन करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके आधार कार्ड की डिटेल जो है वो सिस्टम में पॉपअप हो जाएगी, जैसे अपन मोबाइल कनेक्शन के लिए आजकल कर रहे हैं. सो दिस काइंड ऑफ सेटअप इज सपोज टू बी इंट्रोड्यूस्ड. Regarding Rule 86B for income tax payment related exemption, any of the company or WTD's tax to be considered. So I mean to say, okay, I understand. So Ashish ji wants to ask that 86B rule उन पे applicable नहीं है जिन्होंने taxpayer ने खुद ने या उसके managing director ने या whole time director ने 1,00,000 रुपए से ऊपर का income tax pay करा हो पिछले 2 सालों में. सो ये कह रहे हैं कि कंपनी का टैक्स, कंपनी के केस में कंपनी का देखना पड़ेगा या होल टाइम डायरेक्टर का भी चलेगा? सो आशीष जी द थिंग इज दैट एनीवन, कंपनी ने खुद ने भी अगर पिछले 2 सालों में 1,00,000 रुपए का इनकम टैक्स पे किया, 1,00,000 रुपए से ज्यादा का इनकम टैक्स पे करा है तो भी रूल 86 भी फॉलो करने की जरूरत नहीं है. अगर मान लीजिए कंपनी ने पे नहीं करा बट उनके होल टाइम डायरेक्टर ने या मैनेजिंग डायरेक्टर ने पे करा है, इफ द होल टाइम डायरेक्टर और मैनेजिंग डायरेक्टर इज पेड, इन दैट केस ऑल्सो देयर इज नो रिक्वायरमेंट टू फॉलो रूल 86B. So, any questions in chat box or have you included them? I have included them, but these 3 are new questions just now. Okay, I think let me just Naresh, sorry, Shivratan ji ko unmute kar do. If anybody has questions right now also, they can raise your hand, we'll unmute you. अब अपना raise hand का option आ रहा होगा नीचे screen पे आपके, तो raise hand कर दो, we'll unmute you and you can ask also. Tejas ji, Ritan ji को unmute कर दो. Yes sir, one second. Go to the list of panel participants, वहाँ पे name के आगे option आ रहा है. जहाँ नेम लिखा हुआ है ना वहाँ पे ऑप्शन आता है. Vishal ji also had similar question. In case of partnership firm, rule 86B won't be applicable if income tax paid by firm is more than 1,00,000 for past 2 years. Yes, absolutely right, Vishal ji. If the firm has paid income tax and the firm is registered under GST also, rule 86B will not be applicable if they have paid tax of more than 1,00,000 for past 2 years. Jiski due date nikal gayi hai. Priyanka ji has asked, I just want to know that income tax payment is of rupees 1,00,000 is related director. What does it mean? A company is a taxpayer. Hello. Haan, Shivratan ji. Hello. Haan, Pragya ji. Sir, mostly क्या होता है जैसे अपने invoices रहती है month end की और वो भी interest rate. Okay. Transit में जो goods रहता है, जब माल received होता है, जब ITC ले पाते हैं अपन. जी. जब ये 5% वाला क्लोज लागू हो जाएगा तो उस केस में मैं ना तो उस महीने में ले सकूंगा ना जिस महीने में मेरे को माल रिसीव्ड हुआ उस महीने में ले पाऊंगा, तो स्थिति मेरी थोड़ी दूसरी टाइप की हो जाएगी. प्रॉब्लम क्या होगी, सप्लायर ने तो GSTR 1 फाइल कर दिया इस मंथ में, तो मेरे 2B में तो रिफ्लेक्ट कर रहा है सपोज वो दिसंबर में, राइट, बट मैं बुक्स में इनपुट ले पाऊंगी उसका जनवरी में, राइट, तो मैं 5% वाले क्लॉज के चक्कर में ना तो मैं उसको दिसंबर में क्लेम कर पाई ना मैं उसको जनवरी में क्लेम कर पाऊंगी क्योंकि मेरा वो 2B में नहीं आ रहा, तो उस केस में क्या सलूशन होएगा? ओके, सो बेसिकली यहाँ पे ये प्रॉब्लम हो गई है कि एक तो 2B में जो 2B में मेरा वो दिसंबर का 2B में आ गया और जनवरी की 2B में आएगा नहीं, और जबकि उसकी ITCM खुलनी जनवरी में क्योंकि दिसंबर में तो मेरे पास मटेरियल पहुंचा नहीं, राइट, तो दिसंबर में गुड्स रिसीव हुए जनवरी में, ओके,
सो बेसिकली यस यू आर राइट. सो ये एक अनोमली है जो बेसिकली इसको एड्रेस ऐसे किया जा सकता है कि एज पर लॉ जो अपन रिटर्न फाइल करते समय भी देखते हैं इनपुट तो उसकी अपन को जनवरी में लेनी है. इनपुट पे ये तो क्लैरिटी है दैट इनपुट हैज टू बी टेकन इन जनवरी ओनली इवन इफ इट इज अपीयरिंग इन 2A ऑफ दिसंबर. बट ये जो 5% एडिशनल है इसका क्वेश्चन शायद ऐसे इन्वॉइसेस के लिए लिया जा रहा है जो इन्वॉइसेस आपके बिकॉज यू नो वहां पे वर्ड लिखा है एलिजिबल ITC. सो आप इस पर्टिकुलर जनवरी मंथ का जो बिल था जो जनवरी में रिसीव हुआ अपने को वो एलिजिबल ITC में है ही नहीं आपके. कोई तो सर प्रॉब्लम है ना क्योंकि मेरा वो दिसंबर की 2B में रह गया. राइट. सो दिसंबर में वो एलिजिबल ITC के अंदर नहीं आएगा तो फिर मैं उसको क्लेम कैसे करूंगी ऐसे केसेस को. राइट. सो इन दैट केस जो मैं कैलकुलेशन समझ पा रहा हूँ कह रहा हूँ कि सपोज आपका 100 rupees का ITC आ रहा है दिसंबर की GSTR 2B में. ठीक है. अब उस 100 में से पता चलता है कि ये वाला जो इनवॉइस है 20 rupees का है सो ये ineligible हो गया. ठीक है. बचा 80 पे आपने एडिशनल ले लिया 5%. अब जब हम करेंगे रिटर्न फाइल दिसंबर का तो दिसंबर में तो हम 80+5% ले लेंगे और जब हम जनवरी का फाइल करेंगे तो जनवरी में हमारा जो ITC आ रहा होगा उसमें भी ऐसे कुछ इनवॉइस होंगे जो हट रहे होंगे. मतलब उसमें भी ऐसे बहुत सारे केसेस रहते हैं एंड पे. हाँ तो उसमें भी कुछ ऐसे इनवॉइस होंगे जो आपके एक्चुअली में फरवरी में जाएंगे. सो रेस्ट्रिक्शन जो है ओवरऑल कैपिंग अपन देखे तो ओवरऑल कैपिंग है 2B एलिजिबल ITC जो 2B में आ रही है प्लस 5%. सो मेरे ख्याल से उसी कुछ प्रोरेटा बेसिस पे इसकी अपन को कैलकुलेशन करके थोड़ा सा देखना पड़ सकता है इसको. बट सर उस केस में ऐसा हो सकता है कि मेरे मोस्टली केसेस ऐसे रहते हैं मंथ एंड पे काफी तो मैं उस 5% की कैटेगरी में फॉल ही मतलब मेरा वो टारगेट पूरा ही नहीं हो रहा और मेरा ऐसा ITC बच रहा है जो मैं ना इस मंथ में क्लेम कर पा रही हूं ना नेक्स्ट मंथ में तो मेरा वो ITC लैप्स ही हो रहा है. नहीं सो दिया था इंटेंशन लैप्स करने का तो नहीं है बट या दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट क्वेश्चन. सो वी कैन डू वन थिंग एक बार इसको थोड़ा सा अपन पेपर पे कैलकुलेशन करके अपन को इसको देखना पड़ेगा. सो वी विल गेट इन टच एंड विल डिस्कस इट पर्सनली कि इसको अपन ऐसा ही शो लाइक पूछ रहा हां पूछ रहे हैं बुक्स में ले. यस सर. जैसे है ना मेरा क्या है पर्टिकुलर मंथ में बुक्स में तो ITC का बैलेंस आ रहा है कम जो कि मैं क्लेम करूंगी बट मेरा 2B में ज्यादा आ रहा है. ओके. तो उस केस में मैं मतलब कितना क्लेम करूंगी? मैम बुक्स के ऊपर तो नहीं क्लेम करना चाहिए क्योंकि बुक्स में आप क्लेम कर रहे हैं एज पर लॉ आप रिसीव हो गया ये हो गया वो हो गया उसके हिसाब से अपन पूरा सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 की कंडीशंस के अकॉर्डिंग अपन क्लेम कर रहे हैं. अब 2B का जो डेटा है वो एक्चुअली इसके हिसाब से नहीं है. 2B का डेटा तो पूरा स्टैटिक है. मतलब वो 2B का जो डेटा है वो तो आपके सामने वाले सप्लायर ने जो इनवॉइस फर्निश करे उसके हिसाब से बन रहा है. सर वो ऐसा रहा ना कि जैसे सपोज दिसंबर की मैं बात करूं तो मेरी बुक्स में तो जो मैंने टोटल दिसंबर में बुक किया है वो मेरा आ रहा 70 rupees का और दिसंबर क्योंकि जैसे क्वार्टरली लोग फाइल करते हैं जो क्वार्टरली मेरे सप्लायर था उन्होंने फाइल किया तो मेरी जो 2B है वो आ रही है 110. तो उस केस में मैं कैसे क्लेम करूँ ITC? आई थिंक 70 इट शुड बी रिस्ट्रिक्टेड टू 70 ओनली. इसको एक बार अपन को पेपर पर लिख के ही डिस्कस करना पड़ेगा बिकॉज ऑफेंड अभी मैं इसको मतलब कैलकुलेशन करनी पड़ेगी बेसिकली. सो उस कैलकुलेशन को अपन एक बार विल गेट इन टच फिर अपन इसको कर लेते हैं. प्रियंका जैन जी का क्वेश्चन मुझे समझ में नहीं आया. ITC राउंड बैलेंस में रख सकते हैं क्या? राउंड में बैलेंस रख सकते हैं सर. ये भी क्वेश्चन समझ में नहीं आया गोपाल लाल जी का एंड प्रियंका जी का. सो गोपाल लाल जी एंड प्रियंका जी इफ एनीबडी ऑफ यू वांट्स टू आस्क दिस क्वेश्चन क्लियरली तो प्लीज आप रेज हैंड कर दें वी विल अनम्यूट यू. जी चेक करना किसने प्रियंका जैन जी का है. हाँ तो उनको एक बार म्यूट कर दो. यस प्रियंका जी
आपको आवाज आ रही है मेरी केशव जी? हाँ जी, हाँ जी आ रही है। मैं इतना कहना चाह रही थी कि जो ये डायरेक्टर वाला जो रूल लगाया है इन्होंने 1 लाख रुपीज का, तो ये डायरेक्टर का भी टैक्स देख सकते हैं और कंपनी का भी टैक्स देख सकते हैं एज अ टैक्स पेयर, राइट? बिल्कुल। तो लेकिन डायरेक्टर तो और भी कंपनीज में डायरेक्टर्स होते हैं, अगर एक डायरेक्टर दूसरी कंपनी में भी डायरेक्टर हो सकता है ना? बिल्कुल हो सकता है, बट नॉर्मली जो मैनेजिंग डायरेक्टर या होल टाइम डायरेक्टर होता है वो शायद एक होल टाइम डायरेक्टर के रिस्ट्रिक्शंस है, मैनेजिंग डायरेक्टर के रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। तो बेसिकली एक जो जो पर्टिकुलर डायरेक्टर है वो अगर मल्टीपल कंपनीज में डायरेक्टर है, मल्टीपल कंपनीज में मैनेजिंग डायरेक्टर है, वो सिचुएशन बैठ सकती है। सो बिल्कुल ये लिखा गया कि या तो टैक्स पेयर खुद या उसके जो डायरेक्टर या मतलब मैनेजिंग डायरेक्टर या होल टाइम डायरेक्टर, ये बिल्कुल अभी तक इसी तरह का क्लैरिफिकेशन है। तो अगर एक मैनेजिंग डायरेक्टर 10 कंपनी में डायरेक्टर है तो 10 कंपनी को बेनिफिट मिलेगा इस चीज का, अगर कोई टैक्स पे नहीं करी 1 लाख से ऊपर का? प्लेन रीडिंग से अपन समझे तो यही है अभी तक। ये लॉजिक मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है, किस तरह से इन्होंने प्लान किया कि व्हाट दे वांट टू अचीव इज नॉट क्लियर। अभी तक जो इसकी अंडरस्टैंडिंग आ रही है कि जो टैक्स पेयर है वो खुद खुद टैक्स पेयर जो कंपनी है या फिर जो उसके डायरेक्टर या होल टाइम डायरेक्टर या मैनेजिंग डायरेक्टर है। अब ये नहीं लिखा कि कंपनी मैनेजिंग डायरेक्टर कितना बड़ा भी टर्नओवर क्यों ना हो, लेकिन अगर उसकी मैनेजिंग डायरेक्टर ने अगर 1 लाख से ऊपर का टैक्स पे कर रखा है तो 100% टैक्स इनपुट टैक्स क्रेडिट ले सकते हैं। बिल्कुल, उसको 99% वाला रूल फॉलो करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, थैंक यू सो मच। थैंक यू Redmi तेजो जी। You can speak now. Redmi. सर आप अनम्यूट कर ले पहले, आप खुद वहां से अनम्यूट करेंगे ना? Yes, हाँ राइट, हाँ हाँ जी केशव जी। हाँ जी सर, आवाज आ रही है? राजकुमार बोल रहा हूँ सर। यस सर, यस सर, आ रही है सर। कैसे हैं सर? सर मैं ये पूछना चाह रहा था, ये जो अभी रिफंड जो अपन क्लेम करेंगे उसमें टाइम लिमिट कितनी है सर? जैसे पुराना रिफंड कब तक क्लेम हो सकता है? 2 इयर्स का टाइम लिमिट है सर, अलग अलग कैटेगरीज में। अच्छा, अभी जो अभी सितंबर की बात कर रहे थे ना कि लास्ट ईयर का खाली सितंबर तक ही अपन रिफंड ले सकते हैं, वो थोड़ी है अभी सर? लास्ट ईयर का सितंबर तक रिफंड नहीं सर, वो डेबिट नोट के लिए था, वो डेबिट नोट के लिए था। Okay. अगर आपका कोई डेबिट नोट है उसकी आईटीसी आप सितंबर लगे, रिफंड के लिए नहीं सर। अच्छा, रिफंड के लिए इनपुट मान लीजिए अभी अगर अपना जनवरी 20 का पेंडिंग है तो वो अभी उसके लिए 2 साल का टाइम था, 22 तक का टाइम है। अच्छा, वो उसमें कोई प्रॉब्लम लगे वो टाइम में रिफंड, जैसे हमारे केस में तो हम हर साल 1 लाख से ऊपर ही रिफंड ले रहे हैं आईटीसी का जी, तो उस केस में वो 86B वाला फिर हमको जो फॉलो करने की जो आपको वैसे देखना है कि आप दोनों में से एक कैटेगरी होनी चाहिए। कैटेगरी नंबर 1 तो इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर या तो, हाँ ठीक है, और या फिर आपका होना चाहिए एक्सपोर्ट्स का। नहीं, हम तो आईटीसी में सर, हमारा इन्वर्टेड वही आता है ना जो हम रिफंड लेते हैं। हाँ, वो आईटीसी का लगता है सर। बिल्कुल बिल्कुल, इन्वर्टेड वही ना जो आउटपुट की रेट कम है इनपुट की रेट ज्यादा है। जी हाँ, उसमें जो हम रिफंड ले रहे हैं वो तो हमारा मंथली जो है 2-4 लाख रुपए का बनता ही बनता है। वो हमारे केस में नहीं आएगा। राइट सर, थैंक यू सो मच। राइट विशाल जी, यू कैन स्पीक नाउ। विशाल जी, केशव जी। हाँ जी सर, जो ये हमारे जो वेंडर्स होंगे जो क्वार्टरली रिटर्न फाइल करेंगे, हाँ, फिर उनका अब वो 2B में तो आएगा नहीं, मंथली वाले में तुम्हारे क्रेडिट। सर अभी जो क्वार्टरली रिटर्न फाइलर्स है ना उन्हीं की एक स्कीम आई है QRMP स्कीम, तो उसका टारगेट ये है कि भाई क्वार्टरली वाले लोग अपने हर महीने के इनवॉइस को, तो हर महीने के महीने इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी IFF करके उसके थ्रू अपने इनवॉइसेस को अपलोड कर दें, तो 2B में क्रेडिट आ जाएगा उसका। आ जाएगा एग्जैक्टली, वो जैसे वो अपलोड उधर करेंगे ना आपके 2B में आ जाएगा। बस आप वहाँ एक चीज ध्यान रखिएगा कि उनको ना 50 लाख तक के इनवॉइस अपलोड करने की पावर है, तो आपको बस ये ध्यान रखना कि आपका फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस पे आपका इनवॉइस पहले अपलोड कर दें। अच्छा, वो महीने की 50 लाख की इनवॉइस अपलोड कर सकते हैं, उसके ऊपर का नहीं कर सकते। एक इनवॉइस ही मान लो उनका 52 लाख का है, तो कुछ नहीं कर सकते, तो फिर हमें उसका क्रेडिट मिलेगा ही नहीं। वो आपके 2B में आएगा ही नहीं, आपको उसका क्रेडिट मिलेगा नहीं अभी। फिर आपको उसका क्रेडिट जब मिलेगा जब वो क्वार्टरली बेसिस पे जैसे अभी चल रहा है। नहीं, बट वो जो वो क्वार्टरली बेसिस पे जब 2B में चढ़ाएगा तो हम तो अपनी बुक्स में समझ लीजिए जिस महीने में इनवॉइस हमें मिली उस महीने में क्लेम करते हैं। तो सर वो आपको इनपुट में बुक्स में तो पार्क करनी पड़ेगी, बट आप उसके इनपुट पोर्टल पे नहीं ले सकते, यूटिलाइज नहीं कर सकते उस इनपुट। फिर वो जब वो क्वार्टरली रिटर्न फाइल कर देंगे तो हम वो इनपुट यूटिलाइज कर पाएंगे। एग्जैक्टली, तो इनपुट वेस्ट तो इन एनी केस नहीं हो रहा है। नहीं नहीं, वेस्टेज तो कुछ भी नहीं है सर, वेस्ट तो कुछ नहीं होगा। ठीक है, थैंक यू। टाइम मतलब उसका जो टाइम फ्रेम है ना वो खिसकता जा रहा है, कभी वो
आगे शिफ्ट होती जा रही है बेसिकली, जब वो ये मतलब डिपार्टमेंट ये इंश्योर करना चाह रहा है कि भाई सारे काम पुख्ता हो जाए, उसके पूरे रिटर्न फाइल हो जाए सब। अभी जैसे अभी एक इस महीने में हमारा हुआ, जैसे किसी हमारे एक वेंडर ने 13-14 तारीख को अपलोड किया होगा वो जी, तो अब उसका इनपुट तो हमें मिलेगा नहीं जनवरी में। हाँ वो टू बी में आएगा ही नहीं आपके, तो फिर अब वो इनपुट कब मिलेगा हमें? वो आपको मिलेगा नेक्स्ट मंथ, क्योंकि वो उसकी आपकी टू बी में आएगा वो अगले महीने। अगले महीने तो वो मैं अगले महीने उसको क्लेम कर सकता हूँ फरवरी में? बिल्कुल बिल्कुल नहीं, बट आपने एक चीज मैं समझने की कोशिश कर रहा था, जो जो हम बुक्स से देखेंगे, बुक्स में तो हम मैं जनवरी में है मेरे पास वो इनपुट बुक्स के बेसिस पे, और टू बी के बेसिस पे फरवरी में है। राइट सर, यूटिलाइजेशन फरवरी में उसका, मतलब समझ लो उसका जो यूटिलाइजेशन होगा ना अल्टीमेटली वो फरवरी में होगा। बुक्स में तो, बुक्स में तो बिल्कुल रखी रहेगी, आप ऐसा नहीं कि आपको बुक्स में भी एंट्री फरवरी में करनी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो काम में नहीं आएगी, अगर डेफिसिट है तो मुझे कैश पेमेंट करना पड़ेगा, फिर इस वर्च इतना सा यूटिलाइजेशन उसका नेक्स्ट मंथ मिल जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, थैंक यू। आई थिंक वी हैव क्लियर्ड ऑल द डाउट्स। या क्यू एंड ए में देयर इज नथिंग लेफ्ट। गोपाल लाल जी का क्वेश्चन मुझे क्लियर नहीं हो पा रहा है, सो गोपाल जी क्वेश्चन आप या तो क्लियरली पूछ लें या फिर वी कैन डिस्कस ओवर फोन कॉल आल्सो, फोन कॉल। ठीक है, प्रोविजंस आर एब्सोल्युटली न्यू, मतलब अभी बिल्कुल फ्रेश प्रोविजंस आए हैं, 22nd ऑफ दिसंबर को नोटिफिकेशन आया है, एंड वी आर होपिंग दैट मोर क्लैरिटी इज सपोज टू कम, बट एज टाइम इज वेरी शॉर्ट, अब अपन न्यू ईयर भी आने वाला है, 1st of January से ये सारे प्रोविजंस एप्लीकेबल है, सो वी थॉट कि आपको एक आइडिया बिल्कुल इन प्रोविजंस का होना चाहिए दैट दिस इज गोइंग टू बी द सिनेरियो इन द न्यू ईयर विद इफेक्ट फ्रॉम 1st of January इटसेल्फ, और जो भी क्लैरिटीज इन पर और डेवलप होंगी वी विल डेफिनेटली शेयर यू दी ऑल द क्लैरिफिकेशंस विच आर इशूड एंड आवर व्यू ओवर दिस थ्रू मेल्स। सो प्लीज आप अपने मेल्स को इस पर्टिकुलर पॉइंट पे थोड़ा चेक करते रहें, बिकॉज डिपार्टमेंट ने जो अपना ट्विटर हैंडल है वहाँ पे भी चालू कर दिया है मिथ वर्सेस फैक्ट वाला जो नया सिस्टम है, हालांकि उसकी कोई लीगल सेंटिटी नहीं है, बट मोर प्रेस रिलीज आर सपोज टू बी रोल्ड आउट, बिकॉज अभी भी कुछ कुछ इश्यूज ऐसे हैं जिनके क्वेश्चंस क्लियर नहीं है, कि जैसे सपोज अपन मैनेजिंग डायरेक्टर वाला डिस्कस करा कि वो 10 companies में मैनेजिंग डायरेक्टर है तो क्या होगा, सो दीज काइंड ऑफ क्लैरिटी आर सपोज टू कम इन कमिंग डेज, बट इन ऑल द ऑब्जेक्टिव इज टू कर्ब द फ्रॉडुलेंट प्रैक्टिसेस। सो आई जस्ट एडवाइज कि ऐसी कोई भी चीज़ हो रही हो आपके एंड पे, सो प्लीज अगर रूल में लिखा हुआ नहीं हो तो भी उसको कोशिश ना करें करने की या उसको प्रमोट ना करें, बिकॉज यू नो ये आपको बिल्कुल एट द एंड दीज आर गोइंग टू क्रिएट अ वेरी टफ टाइम फॉर यू, एंड डिपार्टमेंट इज फॉलोइंग फॉर रिकवरी एंड ऑल दोज थिंग्स वेरी हार्शली, बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली अभी फॉलोअप चल रहा है फॉर द रिकवरी एंड ऑल दोज थिंग्स। सो विद दिस आई वुड लाइक टू थैंक यू ऑल एंड जस्ट विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर फ्रॉम माई साइड, एंड over to Tejas ji now. So I think we had a great conversation. So thank you Keshav sir for your proficient insights on the topic. I hope this session proved helpful to gain an understanding of recently made amendments. So now we conclude the session, and that's all from our side.